Welcome to the 13th Best Practices Forum of PIQC Institute of Quality. I am myself, Farzana Khan, the program coordinator and your host. Joining me this program from PIQC, Mr. Naeem Shahzad, facilitator for the technical session, and along with him, Mr. Hassan Kamran, IT team lead, my other team members, Ms. Zainab Iftikhar, Mr. Mubashir, and Ms. Sadafri. So, Bismillah Rahman. Let's start today's proceeding with the name of Allah, the most merciful and the most beneficent. With His blessings, we hope that today's session will be useful and beneficial for the all audience. Firstly, very warm welcome from the city and people of the Lahore. Lahore is one of the beautiful cities of Pakistan, generally known as the heart of. On behalf of PIQC, I welcome you all. More than 200 students and participants from the Pakistan and abroad have registered for the today's program. We hope to see you all in the program. This is the picture of some course participants, students, and our instructors as a new year function before the COVID year. PIQC Institute of Quality, leading institute in the field of quality. The vision of the PIQC is for Pakistan to be nationally and internationally a hallmark of quality. In this regard, we are working with the mission to develop organizations, professionals and human talent in quality and excellence through knowledge development, transfer and application. We are dedicated to the field of quality and management as well as its allied fields of human resource management, industrial management, quality management and environment health and safety management. Alhamdulillah, we are well, it's allied management and industrial management. We have raised significant awareness to quality in the country and provided professional trainings and awareness to more than 55,000 persons in the country in various aspects of the quality management and as well as consulting services to more than 250 organizations and over the last 30 years in helping them implement effective quality excellence programs. Our main activities included postgraduate diplomas and master's program in quality, HR, industrial, and human resource management, as well as environment health and safety management, professional training and certification programs like Six Sigma, Green Belt, and Black Belt, certified quality assurance management, certified supply chain management, etc. Corporate workshops, conferences, best practices forum, consulting services and publications, and online courses. Our website provides detail about the forthcoming activities. You may check our website, piqc.edu.in. The best practices forum.
was started by PIQC about 3 years ago. This is another initiative supporting our mission. The forum envisioned to promote best practices in which pioneers or leaders are brought together to share the innovative ideas and good practices at the company or a country level. This forum, accessible to everyone in normal situation, it is held physically in Lahore. However, since last year, we are holding this forum online due to the COVID-19. We are very happy with the outcome of this forum, which is gradually raising the level of commitment of people with quality and excellence. We hope that today's session will also be useful for all of you. Thank you very much. With this, I would like to move over the technical session and would like to hand over to Mr. Naeem Shahzad, who will introduce Best Practices Forum and today's guest speaker. He will also hold the question answer session at the end. So Mr. Naeem Shahzad, it's over to you. Thank you. Thank you, Ms. Fazana. I welcome all of you on behalf of PIQC Institute of Quality. Best Practices Forum was introduced by PIQC Institute of Quality with a mission to make members and participants interact with peers on enterprise, quality management, human resource management, environment, health and safety, and make it an ideal forum for professionals who hold responsibilities in these disciplines. Our Best Practices Forum was started with Energy Management System by Infinity Engineering Private Limited. Then second Best Practices Forum was a story of Lean Six Sigma implementation in the Refan Waste Limited. Third Best Practices Forum was about the implementation of world-class manufacturing, which is the combination of total productive maintenance and lean manufacturing practices. It was implemented in the Tetra Pak Pakistan Limited and shared by Production Manager Amir. Then the fourth Best Practices Forum, it was about the supply chain practices in the L'Oreal Pakistan. Fifth Best Practices Forum was about the health and safety management system in the General Electric International. Sixth was about the practices of Kaizen and 5S implementation at Honda Atlas Cars Pakistan. Then seventh Best Practices Forum was about the TQM framework and implementation with the help of vendors at the Indus Motors Limited. Eighth Best Practices Forum was about the implementation of Joint Commission International Accreditation Standards at the Aga Khan University Hospital. Ninth Best Practices Forum was about the safety practices in project planning at Tetra Pak Pakistan. Then the 10th Best Practices Forum was about the implementation initiatives at national level by the Saudi Quality Council in Saudi Arabia. 11th Best Practices Forum was about the business excellence with gerontology by Chief Executive Officer of Geron Institute. And the twelfth Best Practices Forum was about the implications of Quality 4.0 for the future of quality profession by Dr. Gregory Watson.
Today, we are having Mr. Kamran Ahmed Siddiqui, who is the president of Kinetic Talent Diggers USA. He will discuss about the competence framework models for the organizational growths. Kamran Ahmed Siddiqui is a seasoned professional with extensive 30 years of leadership experience with industry towards developing and executing talent management best practices. He offered his talent management consultancy, executive coaching, and leadership development initiatives, interventions to 60,000 plus professionals from mid to C-level executives in the oil and gas industry. More than 25 countries across the world. He worked with prestigious oil and gas conglomerate for development of competency framework models, establishment of competency assessment protocols, and its subsequent integration with full-scale learning solutions. He is a well-known motivational speaker in the Gulf countries and an author of two inspirational books named 24 Gold Coins and Talent Diggers. He also writes leadership mentoring articles in Gulf News under the column Expert Advice. By qualification, he is a professional engineer and master's in business administration, currently pursuing his doctorate studies from a Swiss university. He is also IASSC International Six Sigma Council accredited Lean Six Sigma Black Belt and also an approved trainer and coach from Franklin Covey and John Maxwell Organizations and International Coaching Federation. So we are honored that he is with us to share his experience for the development of competency framework models. So Kamran sir, I request you to join us and share your experience in the different industries and the companies and your coaching with the professionals. Bahut bahut shukriya ji. Thank you so much PIQC ka. कामरान मूसा साहब का जो टीम है नईम आपका फरजाना हसन और इस अपॉर्चुनिटी का जो मुझे जो मौका आप लोगों ने दिया है जस्ट टू बिकॉज जब भी मुझे ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है तो मेरे जहन में हमेशा एक चीज़ होती है कि हम लोग जब बाहर होते हैं तो हमारे लिए एक सबसे बड़ा जो सेंस ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन का पर्पज है वो बहुत बड़ा लार्जर देन लाइफ हो जाता है एंड आई एम बीन सो हैप्पी कि इस मुख्तसर वक्त में जो कुछ भी मुझे मुशाहिदा हुआ मुझे एक्सपीरियंस हुआ अगर उसका बीन द जिस्ट ऑफ इट इफ आई एम बीन एबल टू पास इट ऑन जो भी हमारे इस वक्त ऑडियंस है वो सुन रहे हैं तो इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि उसमें उसका बेस्ट पार्ट जो है उसको फोकस करें एक दुआ से स्टार्ट करते हैं जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली ऐ रब मेरे सीने को खोल दे मेरे काम को आसान फरमा मेरी जबान की लुकनत हटा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें बहुत अरसा पहले की बात है मुझे याद पड़ता है मैं एक बहुत बड़ा टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर उसको मैं हेड कर रहा था और ज़्यादातर उसमें जो हमारे लोकल्स हैं जो यूएई के वो स्टूडेंट्स उसमें इनरोल होते थे तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरे एक ट्रेनर ने आके मुझे बताया कि एक स्टूडेंट है जो बहुत ही शरारती है और वो उसका मामला ऐसा है कि वो किसी के कंट्रोल में नहीं आ रहा और उसने पूरा जो एक माहौल है उसको बड़ा डिस्टर्ब किया हुआ है और हम उसको पूरी कोशिश कर रहे हैं गवर्नमेंट स्पॉन्सर कर रही है हर चीज़ की सहूलत है बट वी आर नॉट बीन एबल टू कॉप अप विद हिम सो दे एक्चुअली रिक्वेस्टेड मी कामरान इज देयर एनी पॉसिबिलिटी यू हैड अ वर्ड विद हिम मैं कहा ठीक है लेट्स ब्रिंग हिम इन एंड जिस वो मेरे ऑफिस में लेकर आए तो वो लड़का ज़रा घबराया हुआ था बहुत डरा हुआ था कि पता नहीं आप भी कुछ मुझे जो है वो सुनने को मिलेंगी तो जैसे ही वो मेरे सामने आके बैठा तो मैंने उससे एक डिफरेंट सवाल किया मैंने उसे कहा मोहम्मद एक यार फेवर चाहिए तुमसे वो फेवर दे सकोगे
तो वो थोड़ा सा ठटक गया. उसने कहा कि पता नहीं कौन सी फेवर की बात कर रहे हैं. तो उसने कहा जी मैं बिल्कुल हाजिर हूँ सर, आप बताइए कौन सी फेवर है. मैंने कहा यार मेरे कहने पे एक अपने घर में एक ड्राइवर को हायर कर लोगे. तो उसने कहा कि सर बिल्कुल आप हुक्म करें जनाब, अभी से आप समझें इज ऑलरेडी हायर्ड, आप बताइए कौन है वो. मैंने कहा लेकिन मोहम्मद एक इशू है यार उसके साथ. कहते हैं जी क्या इशू है. तो मैंने कहा इशू ये है यार, उसके पास ना कोई वो नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है उसके पास. वो थोड़ा हैरान हुआ, कहता है उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो ड्राइव कैसे कर रहा है. मैं कहा नहीं नहीं कोई ऐसी बात नहीं है, उसने असल में अभी तक ड्राइव नहीं किया लेकिन वो तुम्हारी गाड़ी पर ज़रूर सीख लेगा. तो वो शशोपंज में पड़ गया कि शायद मैं मजाक कर रहा हूँ या मैं सीरियस हूँ. तो मैं बड़े सीरियस अंदाज में उससे बात कर रहा था. तो उसने झिझकते हुए कहा, उसने कहा सर देखें अगर आपने कह दिया है, मैंने हामी भी भर ली, लेकिन आप मुझे एक बात बताइए कि ड्राइवर है और उसके पास कोई लाइसेंस नहीं है, गाड़ी को उसे चलाना नहीं आता, और ये मैं उसे किस तरह अपनी गाड़ी दे दूँ, फिर उस गाड़ी में जो है वो मेरी फैमिली भी होगी, मैं भी होऊंगा, और हाउ इट इज गोइंग टू बी वर्क. जब उसने ये कहा तो मैंने उसे कहा मोहम्मद एक लम्हे के लिए रुक जाओ यार, एक सवाल मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, तुम्हारी गाड़ी की कीमत कितनी है. उसने कहा जी यही कोई 2-3 लाख दिरहम है. तो मैंने कहा यार 2-3 लाख दिरहम की गाड़ी पे और तुम्हारी फैमिली मेंबर जो 4-5 हैं और खुद तुम, यू आर नॉट बीइंग रेडी टू टेक अ रिस्क ऑन अ पर्सन हु इज नॉट कॉम्पिटेंट टू ड्राइव. तुम उस पर रिस्क नहीं लेना चाहते, लेकिन यू आर एक्सपेक्टिंग अस कि जब भी तुम्हारे पास कोई कॉम्पिटेंस ना हो, तुम्हारे पास कोई एबिलिटी ना हो, और यू वॉन्ट अस टू टेक अ रिस्क ऑन टू यू विद अ $1 billion प्लांट एंड विद द थाउजेंड्स ऑफ पीपल दे आर वर्किंग इनसाइड, डू यू थिंक इट इज जस्टिफाइड. अच्छा जब मैंने उसको ये बात कही तो मैंने देखा कि उसका एकदम फीचर, उसके रंग कुछ बदल गया, वो कुछ सोच में पड़ गया एकदम, जैसे उसको एक ही गॉट अ डिफरेंट रियलाइजेशन. और मेरा ख्याल है उसके बाद मुझे उससे मजीद बात करने की जरूरत नहीं रही, बिकॉज ही गॉट द लेसन लाउड एंड क्लियर. वी आर लिविंग इन अ वर्ल्ड ऑफ कॉम्पिटेंस. देखें मैं आपको एक वजाहत करूंगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स भी यहाँ पे मौजूद हैं, प्रोफेशनल्स मौजूद हैं, इंडोर्स करेंगे जो लोग एक प्रोफेशनल कैरियर से थ्रू हुए हैं. जब आप बिजनेस वर्ल्ड में आते हैं तो बिजनेस वर्ल्ड में किसी इंडस्ट्री को, अदारे को इस चीज़ की परवाह नहीं होती कि आपके पास डिग्रियां कितनी आ गई, आपके पास कितना आपने जो है वो अपना इकट्ठा कर लिया. वो आपके लिए एक एंट्री का पासपोर्ट हो सकता है, वो आपके लिए ग्रो करने का, सक्सेस करने का पासपोर्ट नहीं है. एंट्री का जरूर बैरियर है, जब तक आप क्वालिफाइड नहीं होते सो कॉल्ड ऑन द डिग्री, वो आपको एंट्री नहीं देंगे. अगर आपके पास कोई डिग्री नहीं है वो दैट इज जस्ट बीन अ गेट वे टू एंटर इन टू अ बिजनेस वर्ल्ड. लेकिन जो बिजनेस वर्ल्ड के डायनामिक्स है वो डिफरेंट है. बिजनेस वर्ल्ड इसके ऊपर नहीं चल रही होती. बिजनेस वर्ल्ड चलती है किस पर, इसकी मैं मिसाल दूंगा. अगर आप अदारे में नौकरी करते हैं तो आप उसी अदारे में देखें कि कुछ लोग हैं, अगर सबका टाइम देखा जाए तो सबका टाइम तो सेम है, सभी लोग उस पर हफ्ते में 40 घंटे लीगली उन्हें लगाने हैं. तो महीने के अगर 160 आवर्स वो लगाते हैं तो 160 आवर्स सबके सेम होते हैं मोर ऑर लेस, चाहे वो सीईओ ऑफ द कंपनी है, चाहे डायरेक्टर हैं, जीएम हैं, मैनेजर हैं. लेकिन मेरा एक क्वेश्चन आपसे, जब सबके आर्ज सेम हैं तो सबकी पेमेंट सेम क्यों नहीं है, क्या वजह है कि उनकी पेमेंट सेम नहीं है. तो आंसर एकदम आप सोचेंगे तो आपको एक सवाल पैदा होगा, वाकई यार उनकी पेमेंट क्यों नहीं सेम है. तो आंसर मैं आपको दे रहा हूं, दे आर नॉट बीन पेड अकॉर्डिंग टू द टाइम विच इन्वेस्ट इन साइड द कंपनी, दे आर बीन पेड अकॉर्डिंग टू द वैल्यू which they bring during these hours in the company. इसको आप लिख लें इस स्टेटमेंट को. Professionals are not being paid according to the hours they spend in the company. They are being paid according to the value they bring into in the company, in the organization. अच्छा अब एक सवाल पैदा हो जाता है कि अच्छा जनाब ये जो वैल्यू है, वैल्यू कहाँ से आएगी, वैल्यू को कैसे जनरेट करें. तो दोस्तों जो वैल्यू है वो आपकी कॉम्पिटेंस के साथ है. अगर आप कॉम्पिटेंस पर बिलीव करते हैं, अपनी कॉम्पिटेंस को डेवलप करते रहते हैं, तो जितनी आपके अंदर कॉम्पिटेंस बनती चली जाती है, जितने आप कॉम्पिटेंट होते चले जाते हैं, जितने उर्दू में इसे कह लें जितने अपने काम में महारत हासिल करते चले जाते हैं, उतने आप अदारों के लिए वैल्यूएबल होना शुरू हो जाते हैं, उतनी ज़्यादा आपकी कीमत लगनी शुरू हो जाती है, उतना आपका जितना एक्सपीरियंस होना शुरू हो जाता है, जितने आपके अंदर एड ऑन होना शुरू हो जाता है. तो आप अगर स्टूडेंट्स हैं, आप प्रोफेशनल्स हैं,
और किसी भी हवाले से अगर आप ये समझते हैं कि यार ये यहाँ पे मुझे कंपनी में अदारों में नौकरी के मसले हैं, तो आपका सिर्फ एक चीज़ जो आपके कंट्रोल में है वो आपकी कॉम्पिटेंस है। अगर आप अपनी कॉम्पिटेंस को इन्हेंस करेंगे तो आप डिफरेंट डोमेन में आ जाएंगे। मुझे याद है जो बेस्ट एडवाइस मुझे मिली अपने पहले मेंटोर से, दैट वाज द बेस्ट ऑफ द बेस्ट एडवाइस, मैं उसे कहता हूँ इट वाज अ गोल्ड माइन फॉर माई सेल्फ, जब मैं शुरू के साल में था। और वो एडवाइस क्या थी, मेरे मेंटोर ने मुझे एक बात कही, मेरे मेंटोर ने कहा कि कामरान, इफ़ यू वांट टू ग्रो एंड इफ़ यू वांट टू स्ट्राइव एंड थ्राइव इन योर करियर, यू मस्ट हैव टू इंश्योर दैट यू आर गोइंग टू स्पेंड मिनिमम 10% ऑफ योर एनुअल इनकम ऑन योर सेल्फ इन्वेस्टमेंट टू डेवलप योर सेल्फ इन टू द एरिया ऑफ कॉम्पिटेंस। उस पर तुमने अपने आप को डिवेलप करना है, अब तुमने अपने आप को उसमें ग्रो करना है। एंड दैट वॉज द बेस्ट एडवाइस आई गॉट। और फिर उन्होंने मुझे रीजन बताया, उन्होंने कहा कि व्हेन यू विल ऑपरेट इन द बिजनेस वर्ल्ड द मोर स्किलफुल यू आर द मोर वैल्यूएबल यू बिकम। तो तुम्हें ये करना है कि जो एरिया या डोमेन तुम डिफाइन कर लेते हो, फॉर एग्जांपल एक तो तुम्हारा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होगा, एक जो तुम्हारी सर्टन लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट जो तुम्हारी अपने ऊपर होगी वो तुम्हें वैल्यूएबल बनाए रखेगी, एम्प्लॉयबल बनाए रखेगी। आजकल के दौर में आप देख लें इस पर लॉन्ग टर्म एम्प्लॉयमेंट की गारंटी नहीं मिलेगी आपको दुनिया में, नहीं मिलेगी। ये हमारे बाप दादा थे, उन्होंने अगर बहुत सारे शायद आप अगर हिस्ट्री देखें तो बहुत सारे लोग, एक वक्त था वो एक कंपनी से स्टार्ट करते थे, उसी कंपनी में वो 40 साल लगा लेते थे। मेरे वाले साहब ने बैंक में जॉब किया, उन्होंने मेरे चचा को मैंने देखा, बहुत सारे और रिश्तेदार थे, एक ही कंपनी, दैट वॉज अ सिंगल कंपनी 35 साल 32 साल 38 साल। नाउ कैन वी इमेजिन लाइक दैट टूडे? एब्सोल्युटली नॉट। सो टुडे इज द एरिया ऑफ के जहाँ पे डोमेन में हम हैं वो एम्प्लॉयमेंट नहीं, एम्प्लॉयबिलिटी है। और एम्प्लॉयबिलिटी अगेन किस पर आती है? कॉम्पिटेंस के ऊपर आती है। अच्छा, अब हम थोड़ा सा मैं आपको एक कॉन्टेक्स्ट दे रहा हूँ ताकि आपको इस सब्जेक्ट की अहमियत का पता लग जाए कि ये सब्जेक्ट जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं ये क्यों ज़रूरी है। और एक मैं आपको एक आंसर देने लगा हूँ, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप देखेंगे कि यार डिग्रियां तो हमें बहुत सारी मिल रही हैं, बड़ी बड़ी अच्छी शानदार डिग्रियां ले लेते हैं, बड़े बड़े शानदार हमें जीपीए मिल जाते हैं, तो हमें आगे के रास्ते हमें इतनी कीमत नहीं मिलती। मुझे पता लगता है कि लोग इंजीनियर बन जाते हैं, डॉक्टर बन जाते हैं, सीए बन जाते हैं। कल मेरी एक दोस्त है, उनसे बात हो रही थी, अच्छी बिग फोर कंपनी में काम कर रहे हैं, उन्होंने अपने कैरियर का बताया, व्हेन ही स्टार्टेड ऑन अ वेरी मेजर अमाउंट ओवर देयर। दोस्तों देखो, मैं तुम्हें एक चीज़ बताता हूँ, कॉम्पिटेंस के मुख्तलिफ लेवल होते हैं, इस चीज़ को भी जहन में रख लो। जब आप किसी भी लाइन की, जब आप नॉलेज में जब जाते हैं ना, किसी भी लाइन को आप ओपन करते हैं तो उसके चार लेवल्स हैं। सबसे पहला लेवल जिस पे आप आते हैं, जिससे आप इंटरेक्ट करते हैं, मान लीजिए कोई सब्जेक्ट है आपका, आप इंजीनियरिंग वाली लाइन में जाना चाह रहे हैं, आप कोई टेक्निकल और लाइन है, या आप मेडिकल की लाइन है, या आपकी कोई अकाउंट्स फाइनेंस की लाइन है, कोई भी है, तो जो पहला लेवल आता है ना उसको कहते हैं अनकॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस लेवल। अनकॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस यानी अब मुझे बताया जाए कि जनाब फाइनेंस का सब्जेक्ट क्या है, तो मैंने तो कभी पढ़ा ही नहीं फाइनेंस को, तो मुझे बिल्कुल ही नहीं पता उसके कंटेंट क्या है, तो मैं अनकॉन्शियस भी हूँ, मुझे उसके कंटेंट का नहीं पता, और इनकॉम्पिटेंट भी हूँ, मैं उसके बारे में कुछ इल्म भी नहीं रखता, कुछ उसके बारे में महारत भी नहीं रखता। दैट इज अ लेवल वन। जब आप यूनिवर्सिटी कॉलेज में जाते हैं तो दरअसल आपका वास्ता ये पड़ता है कि आप अनकॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस होते हैं, तो वहां पे आपका जो पहला स्टेप आपको मिलता है, यू स्टार्टेड गेटिंग अवेयरनेस एंड नॉलेज अबाउट द सब्जेक्ट। आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, आप बीकॉम कर रहे हैं, आप कोई एचआर का सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो नाउ द फर्स्ट लेवल के बाद सेकंड लेवल आपको वहीं पे मिल जाता है, जिसको कहते हैं कॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस। पहला क्या बताया था, अनकॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस, आपको बिल्कुल नहीं पता, आपने अपना जर्नी शुरू किया, आप किसी कॉलेज में किसी यूनिवर्सिटी में एनरोल हुए, अब आपको कुछ सब्जेक्ट की अवेयरनेस आनी शुरू हो गई, थोड़ा सा मजीद पढ़ा तो अब आप नॉलेज लेवल पर आ गए, यानी अभी भी आप कॉन्शियस हो गए अपनी इनकॉम्पिटेंस के हवाले से, ये सेकंड लेवल होता है। यहां तक मैक्सिमम आपको यूनिवर्सिटी लेकर जा सकती है, वो आपको अवेयरनेस या नॉलेज दे सकते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी जो बहुत प्रैक्टिकल होती हैं, वो आपको थोड़ा सा एक एक्सपोजर दिला देती हैं थर्ड लेवल का, लेकिन मुकम्मल नहीं दिला पाती, क्योंकि आपने जो नॉलेज हासिल किया है, जो अवेयरनेस हासिल की है, प्रोफेशनल दुनिया में उसकी बहुत ज्यादा वैल्यू नहीं। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग बात है, वो है तो सही, फाउंडेशन है, उस फाउंडेशन के बगैर आप थर्ड लेवल पर पहुंच नहीं सकते, फोर्थ लेवल पर जा नहीं सकते, उसके बगैर नहीं जा सकते। लेकिन अगर आप सिर्फ दो लेवल्स के साथ एंट्री पे आते हैं और कहते हैं कि यार मुझे
smartly pay kiya jaye to business world is not very keen about that. Yahi problem hoti hai ki jab hum degrees le lete hain aur hamare paas wo required third level nahi hota. Third level milta hai jab aap in ideas ko, in knowledge ko apply karna shuru karte hain apni zindagi mein, to aap third level par aa jate hain. Third level hai conscious competence, yani मैं किसी नॉलेज को, किसी अवेयरनेस को जान गया और मैंने उसके जानने के बाद मैंने उसको अप्लाई करना शुरू किया. जब मैंने अप्लाई करना शुरू किया तो मैं स्किलफुल होना शुरू हो गया, तो मेरे स्किल को अब दुनिया पे करना शुरू कर देगी, यार ही स्किल्ड और शी इज स्किल्ड. तो थर्ड लेवल पर एक आपको स्मार्ट पेमेंट मिलनी शुरू होती है, स्मार्ट कंपनसेशन मिलनी शुरू होती है. अच्छा, अब मान लीजिए कि मैं उसी काम को करता रहा, मैंने अपने नॉलेज को भी इन्हेंस किया, मैंने अपने एक्सपीरियंस को भी इन्हेंस किया, मैं बढ़ाता चला गया, तो जो अल्टीमेट लेवल होता है जिस पे हम मास्टरी का लेवल, लेवल फोर कहते हैं, वो होता है अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस. यानी मैं अब इस काम को इतना ज़्यादा दफ़ा कर चुका हूँ कि मैं आई कैन डू इट इवन हाफ ऑफ माई स्लीप, क्योंकि मैंने इस काम को इतना रिपीट किया है. और मेरी अब फॉर एग्जाम्पल मैं किसी लाइन के अंदर अब मैं उसकी एक अथॉरिटी रखता हूँ, लोग मेरे बारे में उस लाइन के हवाले से राय लेते हैं या मेरे ओपिनियन को लेना चाहते हैं, या मैं उसके स्टैंडर्ड्स के ऊपर डिबेट कर सकता हूँ, या मैं उसके ऊपर बुक्स लिख सकता हूँ सब्जेक्ट पे, या मैं उसके ऊपर कॉलम्स लिख सकता हूँ, या मैं उस पर बड़ी बड़ी ऑडियंस में जाके उस पर डिबेट कर सकता हूँ, डिस्कस कर सकता हूँ. क्यों? क्योंकि जो मेरा नॉलेज और एक्सपीरियंस की फाउंडेशन थी उसके ऊपर मैंने उसको इतना अप्लाई किया उन फार्मूलाज को, उन एक्सपीरियंसिस को, कि अब दुनिया के लिए मेरे वो एक्सपीरियंसिस वैल्यूएबल हो गए. तो दोस्तों याद रखें, अगर आप स्टूडेंट की एज में हैं तो कभी भी अपने आप को लेवल टू पर आपने नहीं रोकना. और मैं हमेशा ये एडवाइस करता हूँ, प्रोफेशनल दुनिया में आने के लिए इनिशियल स्टेज पर आपके लिए डिग्री से ज़्यादा कॉम्पिटेंस की फील्ड में आना ज़रूरी है. और कॉम्पिटेंस का स्टार्ट में अगर आपको कोई अदारा, कोई इंस्टीट्यूशन, कोई अगर आपको कोई पैसे नहीं भी देता, एंड यू गॉट अ चांस जस्ट टू गेट एंटर इनसाइड इनटू देयर डोमेन जस्ट टू मेक योरसेल्फ वेरी वेल वर्स हाउ द बिजनेस वर्ल्ड वर्क एंड व्हाट आर द कॉम्पिटेंसीज यू कैन अटेन ड्यूरिंग दैट प्रोसेस, दैट इज ऑफ हाइएस्ट वैल्यू. तो यहां तक हमने जो बात की, अब हम आते हैं कि ये कॉम्पिटेंस का एरिया है. दोस्तों अब आपको ये समझ आ गई, कॉम्पिटेंस के बगैर आप अपने कैरियर में ग्रो नहीं कर सकते, कॉम्पिटेंसी के बगैर आप हाईली पे नहीं हो सकते, कॉम्पिटेंसी के बगैर आपकी कोई वैल्यू नहीं होती, कॉम्पिटेंसी के साथ ही सारी चीज़ें डिपेंडेंट होती हैं, और कॉम्पिटेंसी के जो स्किल्स होते हैं, ये जो कॉम्पिटेंसी के लेवल जैसे मैंने कहा, उसके चार लेवल जैसे मैंने कहा कि अनकॉन्शियस इनकॉम्पिटेंस से अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस के लेवल तक आते हुए ये जो चार लेवल बनते हैं, तो इसको ज़रा आसान अल्फाज में समझ लेते हैं. पहला लेवल कहलाता है अवेयरनेस का लेवल, दूसरा लेवल कहलाता है नॉलेज का लेवल, थर्ड लेवल कहलाता है आपके स्किल का लेवल, और फोर्थ लेवल आपका कहलाता है मास्टरी का लेवल. जितने आप स्किल और मास्टरी रखेंगे अपने सब्जेक्ट में, उतने ज़्यादा आपकी वैल्यू, उतनी ज़्यादा आपकी बेटर कंपनसेशन, उतने ज़्यादा आपके मामला जो हैं वो बेहतर होते चले जाएंगे. तो यहाँ पर हमने जो है वो बात कर ली. अब मैं आपको जो कॉम्पिटेंसी के हवाले से जो हमने अवेयरनेस की जो बात की है, आई होप के यू आर बीन क्लियर अबाउट इट. अब हम आ जाते हैं कि जब टैलेंट मैनेजमेंट की हम बात करते हैं, तो टैलेंट मैनेजमेंट का एक सर्कल है ऑर्गेनाइजेशंस में. अच्छा, अब अगर मैं आपसे कहूँ कि जनाब टैलेंट मैनेजमेंट के कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसके बारे में आप अवेयर हैं, तो आप कहेंगे कि जी टैलेंट मैनेजमेंट को जब हम सोचते हैं तो हम सोचते हैं कि अच्छा जी परफॉर्मेंस एवेल्यूएशन की जाती है, टैलेंट मैनेजमेंट में रिक्रूटमेंट के प्रोसेस होते हैं, टैलेंट मैनेजमेंट में ऑर्गेनाइजेशन में कैरियर ग्रोथ प्लान बनाए जाते हैं, कैरियर लेडर्स बनाई जाती हैं, सक्सेशन प्लानिंग की जाती है, और इसके अंदर कोचिंग और मेंटरिंग की जाती है. लेकिन इन सब चीज़ों के सेंटर में एक चीज़ ऐसी है जिसके बगैर आप ये सारी चीज़ें नहीं कर सकते, जिसको हम कहते हैं हार्ट ऑफ टैलेंट मैनेजमेंट. वो हार्ट ऑफ टैलेंट मैनेजमेंट कॉम्पिटेंसी है, कॉम्पिटेंसी मैनेजमेंट सिस्टम. अब मैं आपके साथ, इससे पहले कि आई विल गो फर्दर, लेट्स डू सम इंटरैक्टिव वर्क टुगेदर. अब मैं आपके साथ एक, अगर आपके पास मोबाइल मौजूद हैं तो हम मेंटी के ऊपर एक एक्सरसाइज करते हैं. आप जाइएगा इसके ऊपर menti.com पे, और आपने ये करना है, आपके पास अगर मोबाइल मौजूद हैं या आप डेस्कटॉप पे हैं या लैपटॉप पे मौजूद हैं, आप इस वेबसाइट पे जाइए www.menti.com. तो वहाँ पे जब आप इसको टाइप करेंगे तो उसका लॉगिन का एक ऑप्शन आएगा, तो वो लॉगिन वाली ऑप्शन को आप क्लिक करें और वहाँ पे आप इस कोड को टाइप कीजिएगा 1631
2771 इस कोड को वहां पे टाइप करें तो जब आप टाइप करेंगे तो आप इस स्क्रीन पे आ जाएंगे। तो पहली स्क्रीन ये है कि इसमें मैं जानना चाहूंगा इस वक्त कौन हमारे साथ जो दोस्त हैं हमारे जुड़े हुए हैं, आप अपना नाम इस पे लिखेंगे तो वो नाम यहाँ पे अपीयर हो जाएगा। फिर हम उसके बाद सेकंड स्लाइड पे जाएंगे। आई जस्ट हैव टू रीअश्योर कितने हमारे दोस्त जो हैं यहाँ पे जुड़ चुके हैं। वेरी गुड, आयशा का नाम मैं यहाँ पे देख सकता हूँ, थैंक यू वेरी मच आयशा। हसन हैज़ ऑल्सो एनरोल्ड हियर जी, और हमारे दोस्त जो हैं अहमद भी इसमें इन हो चुके हैं, वेरी गुड। वसीम आई कैन सी यू एज वेल जी। आप जो हमारे बाकी दोस्त हैं आप www.menti.com को आप वहां जाके और लॉगिन के साथ आप इसके कोड को एंटर करेंगे 1631271 जी। प्लीज एनरोल, मैं चाहूंगा हमारे कुछ और दोस्त भी एनरोल हो जाएं ताकि हम नेक्स्ट वाली स्लाइड पे जाके कुछ हमें थोड़ा सा हमें इंटरैक्टिव चीज करने में हमें अच्छा लगेगा और हम आपके एक्सपीरियंसेस जो भी हैं उसमें हम फिर ऐड कर सकते हैं। वेरी गुड, जफर साहब भी ऐड हो गए, वसीम भी हैं, आई कैन सी दोज नेम्स, अहमद भी ऐड हो गए हैं जी। प्लीज गो अहेड, विल टेक फ्यू मोर सेकंड्स। जो लोग अभी एनरोल हो रहे हैं, जवाब ऐड हो गए हैं जी, नवाज साहब भी आ गए हैं, तानिया भी एडिट, ठीक है जी। नाउ वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड। अब हमें करना क्या है, ये हमारी जो नेक्स्ट स्लाइड पे अब हम मूव कर रहे हैं। अब देखें, अब आप सब इनरोल हैं, ये स्क्रीन आपके सामने आ चुकी होगी। मैं ये जानना चाहता हूँ आपके एक्सपीरियंसेस के मुताबिक, व्हाट इज द करंट टैलेंट मैनेजमेंट चैलेंज एज पर योर अंडरस्टैंडिंग। आप किसी अदारे में हैं, किसी इंस्टीट्यूशन में हैं, किसी यूनिवर्सिटी में हैं, किसी मैन्युफैक्चरिंग सेटअप में हैं, तो क्या चैलेंज हैं जो आप समझते हैं इस वक्त हमारे उन अदारों में, हमें टैलेंट मैनेजमेंट के क्या चैलेंज आ रहे हैं। और मैंने आपको टैलेंट मैनेजमेंट की बात बता दी कि उसके सर्कल में रिक्रूटमेंट आती है, उसके सर्कल में एम्प्लॉय की ग्रोथ होती है, कैरियर लेडर्स होते हैं, कॉम्पिटेंसीज होती हैं, सक्सेशंस प्लानिंग होती है। यहाँ पर आप अपने चैलेंज बताइएगा, यहाँ पर आप अपने चैलेंज लिखें जो आपके आप फेस कर रहे हैं, यानी आपके एक्सपीरियंस में है कि यार ये हमने इस अदारे में या इस जगह पे टैलेंट मैनेजमेंट का ये चैलेंज है। जी अपने नहीं, यहाँ पे राहिल उस्मान, यहाँ पे नाम तो आपके आ चुके हैं, आप सिर्फ बताइए अपने चैलेंज क्या है। जैसे अभी ये चैलेंज है, लैक ऑफ सक्सेशन प्लानिंग आ गया, सक्सेशन प्लानिंग का हमें इशू आ रहा है, एम्प्लॉय एंगेजमेंट का इशू आ रहा है, वेरी गुड, एम्प्लॉय एंगेजमेंट आ गई, सक्सेशन प्लानिंग की बात हो गई जी। और मजीद कोई इनपुट दीजिएगा इस पे जी, एनी अदर एरियाज जी, मोटिवेशन का इशू है, बिल्कुल ठीक है जी, प्रोफेशनल डेवलपमेंट की हमारे अदारों में कमी है, ठीक है, रिसर्च स्टैंडर्ड्स उनकी मेंटेनेंस, इनोवेटिव टीचिंग स्ट्रेटजी का चैलेंज है, रियल टाइम डेटा एक्सेस, एम्प्लॉय रिस्पेक्ट के चैलेंज है, ठीक है, पुअर रिसोर्स मैनेजमेंट का इशू है, एम्प्लॉय टर्नओवर का इशू है, ठीक है, इन एक्सपीरियंस ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी है, इंडस्ट्री का एकेडेमिया का लिंकेज जो है वो उसमें वीक है, ठीक है जनाब। मेरा ख्याल है कि वी गॉट एन आइडिया। देखें इसमें जो चीज़ें आप इसका नोट रखिएगा जो मैंने अभी नोट किए हैं, सक्सेशन प्लानिंग की हमने बात की, एम्प्लॉय एंगेजमेंट की बात की, रियल टाइम डेटा एक्सेस की बात की, और ये हमारे जो इंडस्ट्रियल एकेडेमिक लिंक की बात की, एम्प्लॉय टर्नओवर एंगेजमेंट, ये तमाम चीज़ें जो हैं वन वे और अदर ये हमारे उसके प्रोसेस के साथ रिलेट होती हैं। अच्छा जी, अब मैं एक और स्क्रीन है उसको मैं ओपन करता हूँ आपके साथ और हम इसको देखते हैं। ये मैं अब दूसरी स्क्रीन के ऊपर जा रहा हूँ ताकि हम इस डेटा को आपके साथ पहले कर लें एंड देन आई विल कम बैक, जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ उसको हम करेंगे इंशाल्लाह जी। अब ये मैं आपके सामने एक और, इसका कोड नंबर डिफरेंट होगा,
आप उसी पर menti.com पे आपको दोबारा जाना पड़ेगा. अब यूज करेंगे आप कोड 9939-4607. अब हम कोई एक एक्सरसाइज करने लगे हैं. ये तमाम हमारे वो क्वेश्चंस हैं जो एसेंशियली रिक्वायर्ड हैं. उसके बाद फिर हम कॉम्पिटेंसी को देखेंगे कैसे वो आंसर है इन तमाम इश्यूज का. व्हाट आर द टॉप थ्री टारगेट्स ऑर्गेनाइजेशंस आर करंटली फोकसिंग? इस वक्त आपके ख्याल में जो आपके सर्कल में आपके ऑब्जर्वेशंस में जो अदारे हैं, हमने कुछ हाईलाइट कर दिए इश्यूज. हमने कहा कि जनाब इशू है सक्सेशन प्लानिंग का इशू है, एम्प्लॉई एंगेजमेंट का इशू है, टर्नओवर का इशू है, और ग्रोथ का इशू है, और कनेक्टिविटी का इशू है, स्टैंडर्ड्स का इशू है. अब आपके सामने हैं, आपके पास तीन ऑप्शन हैं, आप तीन वोट कर सकते हैं. यहाँ पे जो आपके सामने ऑप्शन नज़र आ रही हैं, क्या इस वक्त आपके ख्याल में जो अदारों को इशू है वो रिड्यूस, वो कॉस्ट की रिडक्शन करना चाह रहे हैं, या वो अपने ऑर्गेनाइजेशन को कल्चर को इम्प्रूव करना उनकी इस वक्त जो है वो प्रायोरिटी है आजकल के हालात में, या वो कस्टमर एक्सपीरियंस को इन्हेंस करना चाह रहे हैं, या वो ग्रोथ टारगेट्स को अपने अचीव करने में इंटरेस्टेड हैं, या वो इस वक्त इस बात में लगे हुए हैं कि जी उनके जो स्किल शॉर्टेजेस हैं उसको कैसे एड्रेस करें. और एक जो लास्ट चीज़ इसमें हाईलाइटेड हुई वो ये भी है कि COVID-19 से रिलेटेड जो चैलेंजेस हैं, क्या ऑर्गेनाइजेशन इस वक्त उस उन मामलों को एड्रेस करने में लगी हुई है. ठीक है जी, अभी तक का जो आपने वोट किया है उसकी सिचुएशन ये सामने आ रही है कि जो रिडक्शन ऑफ कॉस्ट है वो सबसे इस वक्त इस पर टॉप पे है और अदारों में आपके, और अचीवमेंट ऑफ ग्रोथ टारगेट जो है वो सेकंड नंबर पे है. कॉस्ट रिडक्शन की बात हो रही है और ग्रोथ टारगेट की बात हो रही है. उसके बाद कस्टमर एक्सपीरियंस के हवाले से ऑर्गेनाइजेशन की जो है उस पर फोकस है, और जो स्किल्स हैं, स्किल की जो शॉर्टेजेज आ रही हैं अदारे उसके ऊपर भी फोकस हैं. और आपने इंटरेस्टिंगली बताया कि जनाब हमारा जो कोविड से रिलेटेड कोई चैलेंजेस हैं दे आर इट अज्यूम के वो वेरी वेल दे आर बीन विद इन रेंज, और शायद इस वक्त ये ऑर्गेनाइजेशन का इशू नहीं है. ठीक है जी, एक आखिरी स्लाइड लेते हैं जी. ये मैं डेटा फिर आपको इंशाल्लाह दिखाता हूँ. अब ये बताइएगा जो आपका एक्सपीरियंस है, इस वक्त कौन सा स्किल एरिया है जिसमें सबसे ज्यादा इम्प्रूवमेंट की जरूरत है इम्प्लॉयज के हवाले से? कौन सा ऐसा एरिया है विच इज बीन हाईएस्ट नीड, इमीडिएट जिसमें जरूरत है? जी, कम्युनिकेशन का एक हमें रिस्पांस जो है वो मौसूल हुआ है. वेरी गुड. वेरी गुड जी, कम्युनिकेशन. ये हमारी टीम जो है ट्रेनिंग की बात हो रही है. ठीक है, चेंज मैनेजमेंट की बात हो रही है, ट्रेनिंग एंड कम्युनिकेशन की बात हो रही है, एम्प्लॉय के प्रोफेशनल डेवलपमेंट की बात हो रही है, स्किल्स की बात हो रही है, अवेयरनेस की बात हो रही है, डोमेन की एक्सपर्टीज की बात हो रही है. दोस्तों देखें कितनी इंटरेस्टिंग और हैरानकुन बात है. इस वक्त जितनी चीज़ें आपने हाईलाइट की हैं, जितनी भी चीज़ें इसमें आ रही हैं, चाहे वो लीडरशिप है, चाहे कैपेसिटी बिल्डिंग है, ग्रूमिंग है, स्किल्स हैं, अवेयरनेस है, ये सब के सब एरियाज हैं जो कि कॉम्पिटेंसी का सब्जेक्ट है. दीज आर ऑल द सब्जेक्ट आइटम्स ऑफ कॉम्पिटेंसी. ठीक है जनाब, ये हमने देख लिया. अब यहाँ से मैं अब आपको कुछ इंटरेस्टिंग स्टैट्स दिखाता हूँ, फिर हम इंशाल्लाह उसके बाद अपनी जो मेन इसके अंदर है ये मैंने आपको बताना था कि यहाँ पे हमारे सबसे पहले तो हम इस स्लाइड पर आते हैं जो भी आपने हाईलाइट किया था. इसको हम देख लेते हैं कि इस वक्त ये जो डेटा इकट्ठा हुआ है, और ये डेटा मैं आपको दिखा रहा हूँ, बहुत सारी जो रिसर्च रिपोर्ट्स छपी हैं इस साल के अंदर, जो खासतौर पर बिग फोर जो हमारी कंपनीज हैं लाइक डिलॉइट हो गई, E&Y हो गई, और मैकेंजी एंड कंपनी हो गई, ये उनकी उनकी रिपोर्ट से एक्सट्रैक्ट किया हुआ डेटा है. और उसमें उन्होंने क्या चीज़ें हाईलाइट की, उन्होंने कहा कि जनाब इस वक्त जो करंट टैलेंट मैनेजमेंट चैलेंज आ रहा है दुनिया में वो कहाँ कहाँ पे आ रहा है. एक तो प्रेशर है ऑर्गेनाइजेशन रिसोर्सेज का लर्निंग एंड डेवलपमेंट पे, बिकॉज जब से ये पेंडेमिक वाली सिचुएशन हुई तो बहुत सारे बजट्स को कट शॉर्ट कर दिया गया. दूसरी एक ड्राइव पैदा हो गई डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर. मेरी ऑब्जर्वेशन में है बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने अपने सिस्टम्स को ड्यूरिंग दैट पीरियड द एक्सपीरियंस व्हाट दे हैव गॉट विद द डिजिटल प्लेटफॉर्म दे एक्चुअली स्विच्ड ओवर टू दैट. अब जो मुस्तकबिल में नज़र आ रहा है वो ये है कि ये वाला सिचुएशन हमारे साथ कैरी ऑन रहेगा, यानी
ये मुकम्मल ऑफ नहीं होगा अगर नॉर्मल सिचुएशन भी रहती है तो हाइब्रिड सिस्टम्स रहेंगे कि बहुत सारी मीटिंग्स आपकी डिजिटल प्लेटफॉर्म से हुआ करेगी. अब जैसे फॉर एग्जांपल जैसे मेरी आपसे बात हो रही है, हम लोग काफ़ी फासले पर हैं, लेकिन दिस इज़ अ ब्यूटी ऑफ दिस डिजिटल प्लेटफॉर्म के डिफरेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन, डिफरेंट टाइम जोन में होने के बावजूद भी वी आर कनेक्टेड. देयर इज़ अ ग्रेटर एंगेजमेंट एंड ऑनगोइंग डिमांड है ऑनलाइन कोर्सेज पोर्टल की. टैलेंट मैनेजमेंट में एक और ड्राइव जो ग्लोबली और स्पेशली इस रीजन के अंदर पैदा हो रही है और बड़े कंपनीज के साथ हो रही है, देयर इज़ अ ड्राइव जहाँ पे उन्होंने जो जो रिनाउंड कंपनीज हैं उनके कोर्सेज के पोर्टल ले लिए गए हैं. यहाँ पे बहुत सारे ऐसे कोर्सेज के पोर्टल हैं जो अमेरिका की यूनिवर्सिटीज़ हैं वो ऑफर कर रही हैं और उनके पूरे पूरे पोर्टल हैं, लीडरशिप के पोर्टल्स हैं. तो कंपनीज हैव गिवन एन एक्सेस टू देयर एम्प्लॉयज सो दैट दे आर बीन एबल टू हैव देयर ओन सेल्फ डेवलपमेंट इन देयर लियर टाइम as per their convenience, so they have been going ahead with that. Then we are having an increased opportunities. Kuch areas aise hain, khas taur pe agar main Gulf region ki baat karun, to yahan pe ek bahut bada challenge knowledge management ka hai. Knowledge management se ye murad hai, khas taur pe Gulf countries ki main baat karunga, ki yahan pe do transitions hain. Ek transition wo hai ki jo aging workforce hai, khas taur pe jo bahut sare expats yahan pe aate hain, mukhtalif countries se aate hain, तो कंट्रीज की अब पॉलिसी ज़्यादा स्ट्रिक्टली इन्फोर्स है कि 60 के बाद दे हैव टू रिटायर, और बाज़ का तो अर्ली रिटायरमेंट बहुत सारे एक्सपर्ट्स को दे दी जाती है क्योंकि जो उनकी अपनी लोकल वर्कफोर्स है ये जो चूँकि इनकी थर्ड या फोर्थ जनरेशन है जो कि अब बाहर से पढ़ के और इनके अंदर बहुत सारी अब पहले तो एजुकेशन का और उसका इशू रहता था तो अब काफ़ी इनकी वर्कफोर्स अवेलेबल है. तो अब चैलेंज ये आ रहा है कि जो एजिंग वर्कफोर्स है उसे रिटायर होना है और जो नई वर्कफोर्स है उसको इंडक्ट होना है. लेकिन एक नॉलेज मैनेजमेंट का गैप ये आ रहा है कि जिस वक्त जो लोग एक्सपीरियंस होते हैं जब वो रिटायर होकर चले जाते हैं तो ये जो नए लोग आने वाले होते हैं उनको वो रिक्वायर्ड मेंटरिंग नहीं मिलती, वो उनको कोचिंग नहीं मिलती, वो उनका ट्रांसफर ऑफ नॉलेज नहीं होता. तो नॉलेज मैनेजमेंट के हवाले से ऑर्गेनाइजेशन का एक चैलेंज है. दूसरा एक चैलेंज इस रीजन में ये है कि प्रोफेशनल कैरियर लैडर का, स्पेशली मैं टेक्निकल ऑर्गेनाइजेशन की बात करूँगा. टेक्निकल ऑर्गेनाइजेशन में होता ये है कि जब आप फॉर एग्जाम्पल किसी ऑपरेटिंग प्लांट पर काम कर रहे हैं, आपका एक टेक्निकल एक्यूमेन है. अच्छा, आप चाहते हैं कि वक्त के साथ साथ मैं अपनी टेक्निकल टेक्निकलिटी में मैं ग्रूम करता रहूं, लेकिन एक सर्टन स्टेज के बाद मजीद ऊपर जाने के लिए एक सर्टन कैडर के ऊपर फिर आपको मैनेजमेंट पोजीशंस ऑफर होती हैं, आपको मैनेजर बना दिया जाता है, आपको जनरल मैनेजर बना दिया जाता है. मुझे अपनी ज़ाती एक्सपीरियंसेस याद हैं, मैं एक बहुत बड़ी एक ग्लोबल कंपनी है उसका मैं यहाँ पर जिस वक्त मैं गल्फ़ कंट्रीज़ में मैं बहुत फंक्शनल ट्रेनर था, कोच था, तो एक ऐसी पोजीशन मुझे ऑफर हुई जिस वक्त उन्होंने मुझे कहा कि हम आपको एरिया मैनेजर बना रहे हैं एंड देयर आर 16 कंट्रीज, वहाँ पे आप जाएंगे लेकिन ऑफ कोर्स योर नेचर ऑफ जॉब विल बी चेंज, कि आप वहाँ पे फिर यू हैव टू मैनेज द होल प्रोसेस, द होल बिजनेस, आपको वो सेल्स के KPI पूरे करने हैं और ये. सो ऑनेस्टली आई डिडंट ऑप्ट फॉर इट बिकॉज मुझे ये लगा कि दिस इज नॉट माई ट्रू कॉल, आई हैव टू स्टे इन द एरिया वेयर आई हैव अ पर्सनल लाइकलीनेस, जिसको मुझे करने में मज़ा आता है. तो मैं उस वक्त रीजनल ट्रेनिंग मैनेजर था और उस वक्त मैं ग्लोबल ट्रेनिंग फंक्शन के साथ एसोसिएट था, तो दैट वाज माय कॉल बट आई हैव टू सेक्रीफाइस ऑन टू दिस थिंग. सो कैरियर लैडर के अंदर भी बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं और कैरियर लैडर का इशू ये होता है जो लोग निचले लेवल से ऊपर ग्रो करके आते हैं तो अगर उनकी अपनी टेक्निकल कॉम्पिटेंस है लेकिन उनको कहा जाएगा तुम मैनेजर बन जाओ, तो अब मैनेजर रोल में वो टेक्निकल कॉम्पिटेंसी ज़्यादा लीडरशिप वाली कॉम्पिटेंसीज रिक्वायर्ड होती हैं. आई होप you are getting the point what I'm trying to convey. आपकी जैसे जैसे रोल चेंज हो रहे होते हैं, जैसे जैसे आपकी जॉब रोल्स चेंज होते हैं, आपकी कॉम्पिटेंसीज के फॉर्मेट चेंज होते हैं. इसी तरह सक्सेशन प्लानिंग का एक पूरा प्रोसेस है जिसके अंदर ये जो करंट चैलेंजेस हैं. विजिबिलिटी ऑफ स्किल गैप्स हैं और इस वक्त जो खासतौर पर गल्फ कंट्रीज के हवाले से मैं बात करूँगा कि काफ़ी एज ए स्ट्रेटेजिक डिसीजन जो फीमेल पॉपुलेशन है उनको लीडरशिप पोजीशंस पर जो है वो तेज़ी से उनको ग्रो किया जा रहा है. और रिमोट एक नया चैलेंज ही आ रहा है कि खासतौर पे पेंडेमिक के हवाले से जब टीम जो है स्प्रेड आउट हो गई तो वो जो मैनेजर्स हैं दैट वाज दे वर नॉट वेरी मच हैबिचुअल ऑफ मैनेजिंग अ टीम वाइल दे आर सिटिंग इन सम ऑफ देयर होम्स एटसेट्रा बिकॉज दे वर बीन वेरी हैबिचुअल ऑफ मैनेजिंग देम जस्ट इन फ्रंट ऑफ देम. तो उनके लिए एक चैलेंज ये भी आ रहा है कि हाउ टू मैनेज द टीम एंड दे आर बीन वाइल्डली स्प्रेड. बट एनी वे जैसे जैसे ये कोविड की सिचुएशन रिवर्स हो रही है नाउ द थिंग्स आर गेटिंग बैक टू नॉर्मल. ओवरऑल जो इम्पैक्ट आया टैलेंट मैनेजमेंट एक्टिविटीज ड्यूरिंग पेंडेमिक में, स्पेशली पिछले साल और इस साल के टैलेंट मैनेजमेंट के बजट कम हो गए, डिक्रीज स्टाफ हो गया, यूटिलाइजेशन ऑफ एक्सटर्नल सप्लायर्स और इंक्रीज इन यूटिलाइजेशन ऑफ इंटरनल सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स,
और डिजिटल सॉल्यूशंस जो है वो इंक्रीज हो गए। ये मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है जो कि बेसिकली कॉम्पिटेंसी की तरफ हमें लेकर जाता है। अब आपने वो डेटा देखा होगा जिसमें आपने खुद वोटिंग किया, तो जरा इस वोटिंग को देख लीजिएगा। इस वक्त द टॉप थ्री प्रायोरिटीज जो कि गल्फ रीजन में और स्पेशली इसकी इंडोर्समेंट है जो आपका ग्लोबल डेटा है वो भी एड्रेस करता है कि ड्यूरिंग दैट टाइम स्पेशली इन 2020 एंड 2021 ऑर्गेनाइजेशन के लिए सबसे बड़े चैलेंज जो थे या अपॉर्चुनिटीज थी कोविड 19 से रिलेटेड, उन्होंने जो चैलेंजेस आए उसको एड्रेस करने में दे हैव फोकस्ड देयर रिसोर्सेज ऑन टू दैट। जो सेकंड हाईएस्ट आया वो ग्रोथ टारगेट्स को कैसे अचीव करना है, जो थर्ड आया वो रिड्यूस अपनी कॉस्ट को कैसे रिड्यूस करें, फोर्थ लेवल पर आया कैसे अपने कस्टमर एक्सपीरियंसेस को कैसे इम्प्रोवाइज करें, पांचवें पे अपने वर्कफोर्स को कैसे अलाइंड करें, ऑर्गेनाइजेशन कल्चर को कैसे इम्प्रूव करें, अपनी प्रोडक्टिविटी को कैसे इन्हेंस करें, अपने स्किल शॉर्टेजेस को कैसे एड्रेस करें, डिजिटल टेक्नोलॉजीज को कैसे प्रमोट करें, कंटीन्यूअस लर्निंग के कैसे पैरामीटर्स बनाए जाएं, और इसके साथ साथ ये बाकी डाउन द लाइन था। तो ये मैंने आपको हाईलाइट कर दिया कि जो ग्लोबल डेटा में ये चीज़ें आई। ये खैर इसका कंपैरिजन है। एक और चीज़ है जिसके अंदर इस वक्त नीड है टैलेंट डेवलपमेंट की, वो सबसे ज़्यादा कॉम्पिटेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से आया कि जो जनरल मैनेजमेंट है, चूंकि मैंने बताया कि अब चैलेंजेस डिफरेंट हो गए हैं, दे नीड टू बी अपग्रेडेड देयर कॉम्पिटेंसीज, तो जनरल मैनेजमेंट के एरियाज़ में कॉम्पिटेंसी डेवलपमेंट की ज़्यादा ज़रूरत है। आईटी और डिजिटाइजेशन में ऑर्गेनाइजेशन ने आइडेंटिफाई किया क्योंकि नए से नए टूल इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, अपनी पॉपुलेशन को भी एजुकेट करना है कि आईटी के टूल्स को कैसे रखें, तो ये भी एक कॉम्पिटेंसी के एरिया में ये एक डायमेंशन आई। कस्टमर सर्विस के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज हुआ क्योंकि कट थ्रॉट कंपटीशन है, बहुत सारे इवेंट पर जो स्टाफ होता है कंपनीज के अंदर उनमें कस्टमर डीलिंग, उन्हें कस्टमर को हैंडल करना नहीं आता, कस्टमर के साथ इंटरेक्ट करना नहीं आता, तो ये सारी चीज़ें सेल्स के ऊपर, सेल्स मैनेजमेंट कैसे की जाए, लर्निंग एंड डेवलपमेंट के हवाले से जो है वो कॉम्पिटेंसी के चैलेंजेस हैं, रिस्क के हवाले से हैं। फिर हम मजीद अगर डाउन जाएं तो आप देखिएगा आईटी, कस्टमर सर्विस, सेल्स, लर्निंग एंड डेवलपमेंट, ये वो एरियाज हैं जिसके ऊपर हाईली रिक्वायरमेंट है। अब इस वक्त जो अराउंड द ग्लोब जहाँ जहाँ पे कॉम्पिटेंसी की ज़रूरत है या कॉम्पिटेंसी के गैप्स हैं या ऑर्गेनाइजेशन को पूरा अक्रॉस द बोर्ड जहाँ पे चैलेंज आ रहे हैं वो कहाँ पे आ रहे हैं, जॉब स्पेसिफिक स्किल्स, जो टेक्निकल जॉब स्पेसिफिक हाईली स्किल्ड जॉब्स जो होती हैं जिसके अंदर आपको बड़े प्रिसाइज जो है वो स्किल चाहिए होते हैं, वो आपकी वहाँ शॉर्टेज आ रही है। कम्युनिकेशन स्किल जो है वो एक बहुत बड़ा एरिया, और आपने देखा होगा जब आप हाईलाइट कर रहे थे उसमें आपने कम्युनिकेशन को बार बार हाईलाइट किया, ट्रेनिंग से रिलेटेड आपने कहा जी नीड है, तो कम्युनिकेशन स्किल जो है वो अक्रॉस द ग्लोब उसकी ज़रूरत है। प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स, स्पेशली आजकल की ग्लोबली कनेक्टेड दुनिया में आपको डिफरेंट लेवल ऑफ प्लानिंग चाहिए, डिफरेंट सेट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन स्किल चाहिए, टीम वर्किंग स्किल चाहिए आपको। अगर आपको टीम वर्किंग स्किल्स, आप कैसे मैनेज कर सकते हो टीम को, हैंडल कैसे कर सकते हो, कस्टमर हैंडलिंग स्किल्स कैसे कर सकते हो, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज़ क्या हैं, आपकी एडवांस डिजिटल स्किल्स क्या हैं, और अगर आप इन एडिशन टू आप उर्दू इंग्लिश लैंग्वेज के अलावा वन मोर लैंग्वेज इफ़ यू नो, तो आपके जो हैं इन्हेंसमेंट हो जाती है। दोस्तों मैंने जब शुरू में आपको कहा था, मैंने आपको कहा था कि बाहर की दुनिया में जब बिजनेस वर्ल्ड में यू आर बीइंग पेड अकॉर्डिंग टू द कॉम्पिटेंसी यू हैव, तो जितनी सेट ऑफ कॉम्पिटेंसी आपके पास होगी उतने ज़्यादा आपकी वैल्यू होगी। अब मैं आपसे ये जो चंद एक चीज़ें हैं अगर आप इसको नोट कर लेते हो तो मैं आपसे ये कहूँगा दैट सेट योर फ्यूचर डायरेक्शन एज वेल। अगर आप बजाय जनरलाइज चीज़ें सीखने के किसी एक लाइन के अंदर इन डेप्थ में जाके उसके हाईली स्पेशलाइज स्किल्स सीखते हो, उसको उसके प्रैक्टिशनर बनते हो, तो यू हैड अ मोर हाइएस्ट वैल्यू। देखें इसकी मैं मिसाल दूंगा, जैसे बहुत सारे मेडिकल डॉक्टर होते हैं लेकिन आपने देखा होगा जो बहुत ही स्पेसिफिक किसी स्किन के स्पेशलिस्ट है उसको ज़्यादा बेटर पेमेंट होती है, हार्ट के हवाले से जिसकी एक कोई स्पेशलाइजेशन है तो उसकी ज़्यादा उसको वैल्यू पे होती है। इसी तरह जो सबसे मोस्ट इफेक्टिव स्किल है जिस पे मैं तमाम अपने सुनने वालों को मैं नॉर्मली ये हाईलाइट करता हूँ और इसकी मैं आपको तौजीह कुरान पाक से मैं आपको हाईलाइट करता हूँ कि ये क्यों इतना ज़बरदस्त स्किल है। देखें सूरह रहमान में अल्लाह ताला ने ये जो शुरू की चार आयात है ना ये बड़ी ज़बरदस्त है, इसको ज़रा आप उसके सिर्फ वर्ड को देखिएगा उसको ज़रा सोचिएगा कि क्या चीज़ है। सूरह रहमान में बिस्मिल्लाह औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, अर्रहमान अल्लामा अल-कुरान खलकल इंसान अल्लामहुल बयान, चार चीज़ें अल्लाह ताला ने बता दी। अब पहली लाइन में क्या बताया, अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, 99 हैं,
लेकिन जो अल्लाह ताला की जो सबसे टॉप की सिफत है ना, जो सबसे ऊपर है, हाईएस्ट है, वो अर्रहमान की सिफत है। अर्रहमान से क्या मुराद? कि अल्लाह की मोहब्बत अपनी मखलूक से ऐसी है जैसे एक ठाठे मारता हुआ समंदर होता है, इतनी बेतहाशा मोहब्बत है। तो अल्लाह ताला ने रहमान के नाम को अपनी तमाम 99 सिफात में टॉप की सिफत पर रखा। दूसरे आयत में क्या कहा? दुनिया में बहुत सारे अलूम हैं लेकिन जो सबसे टॉप का इल्म है वो कौन है? वो कुरान है। तो अल्लाह ताला ने कुरान का जिक्र कर दिया। तीसरी आयत में अल्लाह ने कहा मैं उसकी बहुत सारी मखलूकात हैं, समुंदरी मखलूकात, ज़मीनी मखलूकात, इंसान उसमें टॉप पे है, द टॉप ऑफ द थिंग। तो अल्लाह ने इंसान का जिक्र कर दिया। तो जब सब चीज़ें टॉप पे आ रही थी, यानी जब रब ने अपना नाम टॉप वाला लिया, जब इल्म टॉप वाला लिया, जब अपनी मखलूक में से टॉप वाले को लिया, तो जो चौथी चीज़ है वो भी सिंक्रोनाइज हो गई कि अल्लाह ने ये कहा कि इंसान की बहुत सारी सलाहियतें, बहुत सारे स्किल हैं, लेकिन अल्लाह माहुल बयान, जो उसके बयान करने की सिफत है, जो उसके कम्युनिकेशन स्किल हैं, दैट इज़ ऑन द टॉप ऑफ द थिंग। और मैं आपको ये चीज़ हाईलाइट कर दूँ, अगर आप प्रोफेशनल दुनिया में या अपने रिलेशनशिप में कामयाब होना चाहते हैं, तो जिस कॉम्पिटेंसी को आपको अपने स्कूल के टाइम से नरिश करना है, मैं ये नहीं कह रहा कि प्रोफेशनल दुनिया में आके सोचना शुरू करें, स्कूल के टाइम से आपको नरिश करना है, वो आपके कम्युनिकेशन स्किल्स हैं। आप किस तरह कम्युनिकेट करते हो, किस सिचुएशन में कम्युनिकेट करते हो, आपकी जितना, और दोस्तों याद रखना, द क्वालिटी ऑफ कम्युनिकेशन वी हैव इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू क्वालिटी ऑफ लाइफ वी आर हैविंग। तो मैं अगर फॉर एग्जाम्पल मैं आपको इन पर्सन नहीं देख रहा, लेकिन अगर कोई सलाहियत मैंने कुछ नरिश की या मैं अपने ऊपर अभी भी काम कर रहा हूँ और काम करता रहूँगा, तो मैंने एक डायमेंशन को लिया कि अगर आप अच्छे कम्युनिकेटर होते हो, आपका इन्फ्लुएंस बढ़ जाता है, आपका इम्पैक्ट बढ़ जाता है। और कम्युनिकेशन आपकी रिटन में भी हो सकती है, आपकी ओरल में भी हो सकती है। दोस्तों मैंने 60-70 हज़ार लोगों के साथ इंटरेक्ट किया, मैं दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में गया, और मेरे यहाँ पे बहुत सारे दोस्त जो प्रोफेशनल हैं, जिन्होंने खुद दुनिया में घूम के देखा होगा, इंडोर्स करेंगे इस बात को। मैंने टॉप पे जब मैंने लोगों को देखा, तो मैं बाज़ का सोचता था कि इनकी कौन सी ऐसी हाईली स्किल्ड कॉम्पिटेंस है, क्या चीज़ है इनके पास। तो मुझे बहुत से इंस्टेंस में वो कोई हाईली टेक्निकल लोग नहीं लगे, लेकिन एक चीज़ मैंने अक्रॉस द बोर्ड देखी, उसमें कोई एक्सेप्शन हो सकती हैं, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड मैंने देखी, दे हैड अ हाईली डिवेलप्ड कम्युनिकेशन स्किल्स। उनका बात करना, उनकी कम्युनिकेट करना, दैट वॉज हाईली इफेक्टिव। तो अगर आप अपनी डिग्रियाँ साथ साथ ले रहे हो, तो अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को ज़रूर हॉन करो, ताकि जो कुछ तुम्हारे पास है, तुम्हारी प्रेजेंटेशन भी उसके प्रोपोर्शनेट हो। फिर आप अपने प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स, आपके टीम वर्किंग स्किल्स, आपके कस्टमर, अच्छा ये जितनी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, आप जो टीम वर्किंग स्किल्स हैं, कस्टमर हैंडलिंग स्किल्स हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं, ये दोस्तों ये आपके सोशल स्किल्स हैं। हमारा प्रॉब्लम यह है कि हमें यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में हम बड़े इंडिविजुअलिस्टिक होते हैं, हमें ग्रुप में काम करना नहीं आता, हमें हर चीज़ के बारे में बड़े प्रोटेक्टेड होते हैं, नहीं यार ये चीज़ मेरी है, बस मेरे नंबर आ जाए। जबकि प्रोफेशनल दुनिया में तो आप उस वक्त कामयाब होते हो जब आप लोगों के लिए नफा रसा होते हैं, लोग आपकी वजह से कामयाब हो जाएं, आप लोगों को फ़ायदा देना शुरू कर दें। तो ये मैंने लिस्ट इस वजह से डिटेल में बता दी कि आपके लिए काम आएगी। अब आ जाते हैं कि जो टैलेंट मैनेजमेंट का साइकिल है, देखें कॉम्पिटेंसी स्टार्ट होती है, कॉम्पिटेंसी अगर आपके पास मौजूद है तो आप कॉम्पिटेंसी की असेसमेंट करते हैं। जब आप कॉम्पिटेंसी की असेसमेंट करते हैं, तो असेसमेंट करने के बाद आपको उसके गैप्स पता लगते हैं, किसी इंडिविजुअल के इस जॉब रोल में क्या गैप्स हैं। फिर आप उसके मुताबिक, उसकी कॉम्पिटेंसी के मुताबिक उसकी कैरियर प्लानिंग करते हो, फिर उस कॉम्पिटेंसी को सामने रखते हुए उसकी लर्निंग नीड्स को आइडेंटिफाई करते हो, उसके मुताबिक आप उसकी परफॉर्मेंस एवेल्युएशन करते हो, उसके मुताबिक आप कॉम्पिटेंसी को सामने रखते हुए लोगों को एलोकेट करते हो कि किस टीम को, किस इंडिविजुअल को किस काम पर लगाना चाहिए। वो कहते हैं ना राइट मैन फॉर द राइट जॉब। तो राइट जॉब से क्या मुराद है? उसकी सर्टन सेट ऑफ कॉम्पिटेंसीज हैं। और राइट मैन से क्या मतलब है? इसकी कॉम्पिटेंसीज उस जॉब की कॉम्पिटेंसी के साथ मैचिंग है, तो आप उसको उस जॉब के ऊपर लगा देते हैं, तो वो बंदा जो है, वो इंडिविजुअल जो है, बिकम वेरी सक्सेसफुल ओवर देयर। टैलेंट एक्विजिशंस फिर एक बहुत बड़ा इशू ऑर्गेनाइजेशंस के लिए है, उन्हें राइट टैलेंट नहीं उनको मिलता। राइट टैलेंट क्यों नहीं मिलता? क्योंकि जो उनकी जॉब की कॉम्पिटेंसी रिक्वायरमेंट होती है और जो ऑफरिंग पे उन्हें मिल रही होती है, वो मिसमैच होती है। देखो दोस्तों, इसी वजह से आपने एक हाईलाइट किया था, एक चीज़ हाईलाइट आपने की कि एकेडेमिया में और इंडस्ट्री का लिंक क्यों होना चाहिए। उसका लिंक इस वजह से होना चाहिए कि हमारे अल्लाह ताला ने, एक चीज़ मैं आपको बताऊं, पूरी दुनिया का निज़ाम ना कस्टमर सप्लायर के कनेक्शन के साथ जोड़ा हुआ। ये जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जब आपको एम्प्लॉयमेंट देती हैं, इनके ऊपर कोई बाइंडिंग नहीं होती, उनको ज़रूरत होती है, वो आप पे एहसान नहीं कर रहे होते, उनकी अपनी ज़रूरत होती है। हाँ, जब आप जाते हो
और आप सिर्फ इस बात पर जाते हो कि यार चूंकि डिग्री है तो इनकी जिम्मेदारी है, तो वो नो वन केयर्स अबाउट दैट. द इम्पॉर्टेंट थिंग इज आप जो कुछ लेकर आ रहे हो, जो अवेयरनेस और नॉलेज लेकर आ रहे हो, जो एक्सपीरियंस लेकर आ रहे हो, क्या वो मैचिंग है व्हाट कुड एड्रेस देयर इश्यूज, व्हाट इज मोर रेलेवेंट फॉर देम, क्या वो एड्रेस है. तो दोस्तों इस चीज के ऊपर अपने आप को ग्रूम करो कि ऑर्गेनाइजेशन में इस पर प्रॉब्लम क्या. देखो इसका मैं तुम्हें एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ. अगर आपको किसी जगह पे, चूंकि मेरे इल्म में है कि यहाँ पे हमारे कुछ स्टूडेंट्स भी काफी जुड़े हुए होंगे, देखो आपको किसी अदारे में नौकरी करनी है ना, तो आप उसको टारगेट करके अगर आपको वहाँ पे फ्री में कोई इंटर्नशिप भी मिल जाती है ना, तो आप उस अदारे के अंदर इन हो जाओ. उसके दो फायदे होंगे. एक फायदा तो ये होगा, आपको कोई तनख्वाह नहीं भी देता, आप कहोगे जी मुझे बस सीखने के लिए आप महीने दो महीने दे दें. उसके दो फायदे हैं. एक तो ये होता है, आप जब वहाँ पे जाते हो काम करते हो तो एक ऑर्गेनाइजेशन के आपको स्कोप का समझ आ जाती है, उनके कुछ चैलेंजेस का पता लग जाता है, उनकी प्रायोरिटीज का पता लग जाता है, उनके वो एरिया जहाँ पे उनकी कमी है उसका आइडेंटिफाई हो जाता है. तो यू कैन एक्चुअली बीन एबल टू डेवलप योर सेल्फ इन दैट एरिया. नंबर टू, आप वहाँ पे एक अच्छा नेटवर्क बना सकते हो, लोग आपके काम को करते हुए देखते हुए आपको. और हमेशा एक चीज़ याद रखो दोस्तों, जब भी मैं कॉम्पिटेंसी की बात कर रहा हूँ ना, तो कॉम्पिटेंसी की जो इंटरनेशनल डेफिनेशन है, तीन चीज़ें उसमें आती हैं. एक होती है अवेयरनेस, नॉलेज और नॉलेज स्किल जो मैंने बात की, प्लस उसके अंदर एक बड़ा इंपॉर्टेंट इन्ग्रीडियंट है, वो आपका एटीट्यूड होता है. आपका एटीट्यूड क्या है? हम बाजू का ये समझते हैं कि यार मेरा जो एटीट्यूड है बस ठीक है यार, मैंने तो ये डिग्री ले ली और मैं बड़ा एरोगेंट हो गया. नहीं, ऐसा नहीं. अगर आप अपने अंदर ये एटीट्यूड रखते हो, लर्नर का एटीट्यूड रखते हो, दोस्तों मैं आपको बड़े उन लोगों का एक राज बताने लगा हूँ जो लोग जिंदगी में बहुत कामयाब हो जाते हैं, बहुत बड़ा लेवल्स पर पहुंच जाते हैं. उनके अंदर एक चीज़ बड़ी कंसिस्टेंट होती है, उनका लर्नर माइंडसेट होता है. दोस्तों लर्नर होते हैं वो, हर तरफ वो सीखने की कोशिश कर रहे होते हैं, हर अपॉर्चुनिटी में ग्रो कर रहे होते हैं. मैं ऑनेस्टली अगर मैं अपनी आपको बात बताऊं, मैं सिर्फ जस्ट फॉर द सेक ऑफ इंस्पिरेशन आपके साथ शेयर करने लगा हूं. दोस्तों हमारा एक बहुत बड़ा अलमिया है, मैं बाज़ को देखता हूं कि हमारे जो यंग जनरेशन है वो एक डिग्री के बाद अपने सफर को एंड कर लेते हैं. वो कहते हैं जी बस बहुत हो गया, ये ग्रेजुएशन कर लिया या ये हमने ये डिग्री ले ली, बस अब ठाट से नौकरी करेंगे. दोस्तों मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपको मुस्तकिल अपने आप को ग्रो करना है तो मुस्तकिल अपने ऊपर इन्वेस्ट करना पड़ेगा, मुस्तकिल अपने आप को डेवलप करना पड़ेगा. मुझे बड़ी खुशी ये बात शेयर करते हुए कि मैं अगर इस लेवल के ऊपर आके आफ्टर 30 इयर्स ऑफ माय प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, अगर मैं इस वक्त अपनी डॉक्टरेट डिग्री में काम कर रहा हूँ, उसमें सीखने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आई एम रियली फील वेरी हैप्पी बिकॉज दिस हैज ओपन अप अ न्यू डायमेंशन ऑफ लर्निंग फॉर माई सेल्फ. सो इट इज़ नॉट फॉर द सेक ऑफ जस्ट गेटिंग अ जॉब, इट इज़ टू मेक योर सेल्फ अ बेटर ह्यूमन बींग, अ बेटर पर्सन, अ बेटर प्रोफेशनल. तो जितने आप बेहतर होते चले जाओगे उतनी आपकी वैल्यू बेहतर होती चली जाएगी. तो अगर कभी लोग मुझसे पूछते हैं भाई तुम्हारा तारुफ क्या, मैं एक लाइन में कहता हूँ, मैं कहता हूँ भाई मैं तो लाइफ लॉन्ग लर्नर हूँ. एंड दैट इज द ड्राइविंग फैक्टर जो मैं चाहूंगा कि अगर आप मेरी बात को समझ रहे हो, अपने आप को आज के दिन से लाइफ लॉन्ग लर्नर बना लो, तो टैलेंट एक्विजिशन का मसला हल हो जाएगा. फिर आपकी सर्टिफिकेशन होती हैं जो आपकी एक एंडोर्समेंट होती है, और डिफरेंट तरह के जो आपके वर्क एनालिटिक्स होते हैं. अच्छा, अब मैं आपको कुछ बताने लगा हूँ कि ये चीज़ें कॉम्पिटेंसी की ये चलती कैसे हैं. जैसे मिसाल के तौर पे एक ऑर्गेनाइजेशन इसके हवाले से क्यों इतने कीन होते हैं कि यार हमें कॉम्पिटेंसी के बारे में काम करने का मौका मिले, कॉम्पिटेंसी के हम देखना चाहें. देखिए ये रिपोर्ट होती है जब लोग काम कर रहे होते हैं तो एक सर्टन टूल्स हैं कॉम्पिटेंसी को एवेल्युएट करने के. तो जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं इस कंपनी के साथ, ये कॉमिया है कॉम्पिटेंसी मेड ईजी, तो मैं इनके साथ कोऑर्डिनेट करता हूँ और इनकी जो इनको मैंने बड़ा एक्सपीरियंस किया, 4-5 साल मैंने इनके टूल को यूज़ किया. अब इनकी ज़रा रिपोर्टिंग देखिएगा कि इसमें हमें क्या रिपोर्ट मिल रही है. मैं मान लीजिए मैं एक मैनेजर हूँ कंपनी का और मेरे सामने ये मेरी रिपोर्ट है. अब ये मेरी रिपोर्ट क्या बता रही है, ज़रा लेफ्ट हैंड साइड पर देखिएगा. तो मैंने आपको क्या कहा था, मैंने आपसे कहा कि जो कॉम्पिटेंसी के चार लेवल होते हैं, नॉर्मली चार लेवल होते हैं, अवेयरनेस, नॉलेज, स्किल एंड एक्सपर्ट. कुछ कंपनीज उसके लेवल को 5 और 6 तक भी ले जाते हैं, उसको एक्स्ट्रा उसको स्पेशलाइजेशन पर भी ले जाते हैं, लेकिन जनरली इन 80% केसेस जो लेवल्स हैं वो 4 लेवल जो हैं वो रखे जाते हैं. तो ये जो आपको ब्लू एरिया में जो लेफ्ट साइड पे जो ब्लू आपको 1, 2, 3, 4 नज़र आ रहा है, ये 4 उसके लेवल्स हैं और ये अवेयरनेस, नॉलेज, स्किल एंड एक्सपर्ट है. और ये जो आपको दरमियान में अगर इसके टाइटल को देखें तो जॉब लेवल रिक्वायर के नीचे आपको कुछ ग्रीन और रेड वाले आपको कुछ डॉट्स नज़र आ रहे हैं. इससे क्या मुराद है कि मैंने ये जितनी मेरी कॉम्पिटेंसीज जो सबसे पहले कॉलम के अंदर मौजूद हैं, ये कॉम्पिटेंसी के टाइटल्स हैं, और ये कॉम्पिटेंसीज मुझे एक सर्टन लेवल पर रिक्वायर हैं. कुछ कॉम्पिटेंसी मुझे स्किल लेवल पर रिक्वायर हैं, कुछ
नॉलेज लेवल पे रिक्वायर हैं, कुछ अवेयरनेस लेवल पे रिक्वायर हैं। तो जब मेरी असेसमेंट हुई तो जिन कॉम्पिटेंसी लेवल पर मुझे होना चाहिए था, जब मैं उससे कम पर हूँ तो मेरा जो उस कॉम्पिटेंसी में रेड डॉट आ गया, और जिसमें मैं उसमें ऑलरेडी कंप्लायंस पर हूँ तो मेरा उसमें ग्रीन डॉट आ गया। तो ये ग्रीन और रेड से मुझे एक इंस्टेंट व्यू मिल जाता है कि मेरी अपनी कॉम्पिटेंसीज किन एरिया में शॉर्टेज है। मैं इसकी बड़ी खूबसूरत मिसाल जो देता हूँ, वो मैं मिसाल देता हूँ कि जैसे आप जैसे अपना मेडिकल टेस्ट करवाते हैं, तो वो मेडिकल टेस्ट आपका स्पेसिफिक होता है। आप किसी लेबॉरेटरी में गए, आपने अपना ब्लड टेस्ट दिया वहाँ पे, तो जब आपने वहाँ पे ब्लड टेस्ट दिया तो ब्लड टेस्ट के बाद उन्होंने आपकी रिपोर्ट दे दी। अब उस ब्लड टेस्ट में एक सर्टन पैरामीटर्स होते हैं कि जी आपके जो होमोग्लोबिन है वो इस रेंज में होना चाहिए, कोलेस्ट्रॉल इस रेंज से अच्छा, जहाँ पे वो डेविएशन आउटसाइड होगी वो आपको मार्क कर देंगे, रेड कर देंगे, भाई आप इससे आउटसाइड द रेंज है। इसी तरह कॉम्पिटेंसीज जो आपसे स्पेसिफिक होती हैं, कॉम्पिटेंसी वो स्किल्स, वो एबिलिटीज जो आपको रिक्वायर हैं अपनी जॉब को करने के लिए, आप एवेल्युएट कर लेते हैं कि जनाब मेरी कमी कहाँ पे। अच्छा, इसको अगर हम राइट साइड पे देखें तो ग्राफिकल मुझे कैसे नजर आएगा, तो ये देखें जैसे ये स्पाइडर डायग्राम में अब मैं इसको आइडेंटिफाई कर सकता हूँ। ये जो सॉलिड लाइन नजर आ रही है, ब्लू लाइन जो है मेरी असेस्ड की हुई कॉम्पिटेंसीज हैं, ब्लैक जो लाइन है वो मेरी रिक्वायर्ड लेवल है। तो अब आप देखेंगे कि जहां जहां पे कुछ शॉर्टेज है वहां पे वो पूरा फिलर नहीं है, तो मैं इंस्टेंटली अपने ग्राफ से भी आइडेंटिफाई कर सकता हूँ कि मुझे किस एरिया में कॉम्पिटेंसी की जरूरत है। अच्छा, अब ये मान लीजिए कि मेरी टीम है, मैं अब मैनेजर हूँ और मेरे टीम में 10-15 लोग काम कर रहे हैं, तो अब ये रिपोर्ट्स मेरे पास हर एक की आ गई। अब मैं ऑर्गेनाइजेशन में काम कैसे करूँगा? अब मेरे लिए बड़ा आसान हो गया कि मैंने देखा कि अच्छा यार, ये जो मेरी टीम में एक साहब हैं उनकी ये 5-6 कॉम्पिटेंसीज जो हैं यहाँ पे उनका रेड एरिया है। तो अब ये सब के सब मैं एकदम तो नहीं कर सकता, क्योंकि लाजमी बात है कि हर कॉम्पिटेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से आई हैव टू स्पेंड सम टाइम ओवर देयर, मुझे कोई रिसोर्स लगाने पड़ेंगे। तो मैं क्या करूँगा, हमारी प्रैक्टिस क्या होती है यहाँ पे, हम क्या करते हैं कि फॉर एग्जांपल हम देखते हैं कि अच्छा जनाब, इस ऑर्गेनाइजेशन की जो KPIs हैं, गोल्स हैं, डिपार्टमेंट के ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्या हैं, उनकी रोशनी में इन इंडिविजुअल को इस साल में किस एरिया में हमें कॉम्पिटेंट करना चाहिए, कौन से एरिया में इनको अपग्रेड किया जाए। तो हमें आइडेंटिफाई हो जाता है कि जनाब इनको लीडरशिप की कुछ कॉम्पिटेंसीज हैं, या इनको कम्युनिकेशन की कुछ कॉम्पिटेंसीज हैं, या इनको इंस्पेक्शन की वगैरह वगैरह जो मुख्तलिफ कॉम्पिटेंसीज हैं वो इनको रिक्वायर्ड है। तो हम वहां से क्या चीज जनरेट कर रहे हैं, हम वहां से ट्रेनिंग नीड्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ट्रेनिंग नीड्स को हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं। दोस्तों देखो, हमारे यहाँ पे जो लोग बहुत सारे ट्रेनिंग के शोबे से वाबस्ता होंगे, मैं आपको हैरान कुन बात बताऊं, चूंकि मैं भी पाकिस्तान में जब था तो मैं भी ट्रेनिंग के हवाले से काफ़ी मैं ट्रेनिंग करता था, लेकिन हमारा एक बहुत बड़ा चैलेंज रहता था। हमारा चैलेंज होता था कोई ऑर्गेनाइजेशन हमें कह देती थी जी आप हमें टीम बिल्डिंग पर कोई ट्रेनिंग करवा दें, आप हमें प्रॉब्लम सॉल्विंग पर करवा दें, तो हमारे पास एक स्टैंडर्ड सेट ऑफ वो रिक्वायरमेंट होती थी और हम उनको भेज देते थे, वो एक्सेप्ट कर लेते थे, हम उस ट्रेनिंग को करवा के आ जाते थे। ये ऐसा ही है कि मुझे सर में दर्द है और मैं किसी मेडिकल स्टोर में जाके कहूँगा यार मुझे सर में दर्द है, और वो बगैर जाने कि इसकी वजह क्या हो सकती है वो मुझे बहुत सारी दवाइयों का पलंदा पकड़ा दे और कहेंगे, और मुझे जो है अच्छा खासा बिल मुझसे ले ले और कहेंगे जनाब ये नहीं या ये दवाइयाँ आपका हल कर देंगी। तो बेसिकली दो चीज़ें होंगी, एक तो ये कि इतनी ज़्यादा दवाइयाँ मेरे रेलिवेंट नहीं होंगी तो मेरे बहुत सारा रिसोर्स, बहुत सारा पैसा उस पर ज़ाया हो गया, नंबर टू वो मेरे लिए इफेक्टिव नहीं रहा। तो हमारा जो लर्निंग एंड डेवलपमेंट है, कॉम्पिटेंसी के बगैर हम ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट को कर रहे हैं तो हम वेस्ट कर रहे हैं, अपने पैसे को वेस्ट कर रहे हैं, बिकॉज वी डिडंट नो हाउ टू आइडेंटिफाई वेयर द कॉम्पिटेंसी गैप्स आर। नंबर टू, मैंने अपने 10 लोगों में से किसी एक को प्रमोट करना है अपनी पोजीशन पर, तो मैं इन कॉम्पिटेंसी के प्रोफाइल को देख के आइडेंटिफाई कर सकता हूँ कि कौन सा बंदा जो है मेरी टीम में वो ज्यादा करीब तरीन है उस लेवल पर जिस लेवल पर मैं उसको ले जाना चाह रहा हूँ, तो मैं उसको अपग्रेड कर सकता हूँ, उसकी कॉम्पिटेंस के मुताबिक उसको मैं सक्सेशन प्लानिंग कर सकता हूँ। नंबर तीन क्या है, इसी बेस पर मैं परफॉर्मेंस एवेल्युएशन कर सकता हूँ, क्योंकि मैं ये देखता हूँ परफॉर्मेंस एवेल्युएशन क्या है, मेरी परफॉर्मेंस एवेल्युएशन है मेरी एक सर्टेन एबिलिटी है टू परफॉर्म, और क्या मैं अपनी उस एबिलिटी को यूटिलाइज करते हुए डिलीवर कर रहा हूँ रिजल्ट को नहीं कर रहा, ये है परफॉर्मेंस एवेल्युएशन। तो मैं अगर यहाँ देखता हूँ कि यार बंदा तो हाईली, इसकी जो स्किल है हाईली स्किल्ड है, लेकिन इसकी विलिंगनेस में कमी है, इसका मतलब है कि उसकी विल में वो कमी है, कोई डीमोरलाइज है, डीमोटिवेटेड है, तो मेरे लिए एक सर्जिकल इंटरवेंशन आ जाएगी, बिकॉज नाउ आई प्रिसाइजली नो
what exactly the issue with that person is, and what sort of surgical intervention I have to make with that person to identify what specific area I should be focused on, and what are the things I should put it on the priority of the thing so that I've been able to put that person on the path of development. So I can actually make that sort of decisions precisely about my team one after the other. And these have been very effective in one way, because whatsoever I've been doing is very methodical, is very, very effective as well. So yeah, we can also do the performance evaluation kar liya, succession planning kar liya, career ladder ke hawale se hum competencies ko define kar sakte hain. To ye cheeze jo hain wo hamare paas aa jati hain. Phir ek cheez hai, main agar CEO of the company hu ya main general manager of the company hu, to mujhe apni puri organization ka totality mein result chahiye. So I can generate that. Aur ye analytics jo hain ye main apne phone pe bhi rakh sakta hu, yani jaise wo aapko hota hai na real time data mein mujhe pata lag sakta hai कि जनाब मेरे जो पूरी ऑर्गेनाइजेशन में जो मेरे स्किल गैप हैं, फॉर एग्जांपल इस वक्त राइट नाउ 325 है, 325 कॉम्पिटेंसी गैप्स हैं. मेरा जो ओवरऑल कंप्लायंस है, जो कॉम्पिटेंसीज 100% पे होनी चाहिए, इस वक्त पूरी असेसमेंट के बाद एग्रीगेट मेरा 79% है. तो वर्ल्ड का जो आप कहें कि अगर मैं ऑयल एंड गैस सेक्टर में बात करूं, तो ऑयल एंड गैस सेक्टर में दे एक्सेप्ट के इफ़ यू आर हैविंग द एग्रीगेट वैल्यू अबव 65% देन दिस इज क्वाइट ओके. बट आप अपने स्टैंडर्ड क्या सेट करते हैं? फिर कितने लोगों की सेल्फ असेसमेंट हो चुकी है, कितने लोगों की क्रॉस असेसमेंट हो चुकी है, कितने लोगों की वेरिफिकेशन हो चुकी है, ये एक असेसमेंट का प्रोसेस है. तो आई कैन लुक इनटू दैट रिपोर्ट एज वेल. फिर इसमें ये भी होता है, ये एनालिटिक्स मुझे हेल्प करते हैं कि मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, एंड दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ अ लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन. लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन क्या है कि वी आर बीइंग एबल टू आइडेंटिफाई विच एरिया वी हैव टू बी फोकस ऑन एंड हाउ वी ग्रेजुअली ग्रो आउट ऑफ दैट to go to the next level. So the learning में मैं इसको evaluation कर सकता हूँ, मैं इसकी जो है identify कर सकता हूँ. फिर 885 for example, ये जो तीसरी इसमें sub window नज़र आ रही है, ये वो area है कि जहाँ पर मेरे compliance, मेरी competencies में, जो certain competencies में I can pull out the record कि यार मुझे, for example मैं technical बात करता हूँ कि मुझे एक plant के ऊपर एक pump maintenance में मेरे पंप के बहुत सारे इश्यूज आ रहे हैं, और उस पंप के इश्यूज में से ट्रबल शूटिंग नहीं हो रही, और ये कंप्रेसर का इशू भी आ रहा है, बॉयलर का इशू भी आ रहा है. तो मैं सोचता हूँ कि अच्छा यार मेरी कंपनी में कौन से लोग ऐसे हैं जिनकी कॉम्पिटेंसी मास्टरी लेवल के ऊपर है, दे हैव बीन मास्टर ऑन दिस कॉम्पिटेंसी. सो वट आई कैन डू, आई कैन जनरेट द रिपोर्ट, एंड थ्रू द रिपोर्ट आई कैन आइडेंटिफाई कि जनाब ये जो अहमद साहब बैठे हुए हैं ना, ये मेंटेनेंस में इनकी असेसमेंट हुई थी, दे आर ऑन द मास्टरी लेवल ऑफ दैट. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो स्पेसिफिक प्रॉब्लम सॉल्विंग है जो मुझे अदारे में करनी पड़ती है, तो आई कैन पुल द राइट रिसोर्सेज टू बी फोकस ऑन टू द राइट सॉर्ट ऑफ चैलेंजेस फॉर. तो ये चीज़ें जो हैं ये मैं इस तरह रिपोर्ट से कर सकता हूँ. फिर मैं ओवरऑल अपनी ऑर्गेनाइजेशन की जो है वो स्पाइडर डायग्राम भी देख सकता हूँ कि यार मेरे एरियाज कहाँ पे हैं. तो फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे इस साल का ट्रेनिंग बजट बनाना है, मैं सीईओ ऑफ द कंपनी हूँ या जनरल मैनेजर हूँ, और मेरे पास मान लीजिए $2 million का बजट है. अब मुझे पता नहीं ये $2 million मुझे खर्च कहाँ करना है, अगर मैं इसकी कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क नहीं है मेरे पास, अगर मैं कॉम्पिटेंसी की असेसमेंट नहीं करता, अगर मैं आइडेंटिफाई नहीं करता कि कौन से एरियाज है. लेकिन अगर मेरे पास वो आइडेंटिफाइड एरियाज हैं, तो मैं इस तरह के एनालिसिस के साथ मैं आइडेंटिफाई कर सकता हूँ कि अच्छा जनाब मुझे किस एरिए में अपने इस साल के बजट्स को अप्लाई करना. तो आई कैन ऑल्सो पुल आउट दोज थिंग्स ओवर देयर. और इस तरह मैं उसकी मॉनिटरिंग कर सकता हूँ कि मुझे, मैं टारगेट दे सकता हूँ अपनी ऑर्गेनाइजेशन को कि जनाब हमारी जो ओवरऑल अब तक की जो हमारी एग्रीगेट है वो 79% कॉम्पिटेंसी कंप्लाइंस है हमारा 79% में. और मैं कहता हूँ कि जी 2021 में जिस वक्त दिसंबर तक हम एंड करेंगे, तो मैं चाहूँगा कि वी शुड एटलीस्ट 81% और 82%. अब ऑर्गेनाइजेशन में होगा, उसके एनालिसिस करेंगे, अच्छा जी किस एरिया में हम अपने लोगों को अपग्रेड करें. या मैं प्रायोरिटी एरियाज डिफाइन कर सकता हूँ, कोई नई टेक्नोलॉजी चेंज हो गई, कोई नया प्लांट एस्टेब्लिश कर लिया, कोई नया प्रोसेस अडॉप्ट कर लिया, कोई नई टेक्निक हमने अडॉप्ट कर ली, तो मेरा जो कंप्लायंस का लेवल होगा किसी भी स्पेसिफिक एरिया में, आई कैन एक्चुअली पुल आउट दैट सॉर्ट ऑफ थिंग. और इसके साथ साथ ये जो 324 में मैंने गैप एनालिसिस की बात की, अगर मुझे कोई कहते हैं कि जनाब आइए आपकी हम ट्रेनिंग का हम आपको देते हैं, तो मुझे इंस्टेंटली पता लग जाएगा कि यार मेरे सबसे ज़्यादा गैप्स कहाँ पे आ रहे हैं. तो अगर मुझे गैप्स का पता लग गया कि यार सबसे ज़्यादा गैप्स तो मेरे आ रहे हैं टीम बिल्डिंग वाली साइड पे, या सबसे बड़े गैप्स मुझे टेक्निकल साइड पे लोगों को मैकेनिकल मेंटेनेंस के इश्यूज आ रहे हैं,
बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं मैकेनिकल मेंटेनेंस के, तो मेरे पास अब क्लैरिटी से पता लग गया कि मेरा मर्ज क्या है, मेरा इश्यू क्या है, तो अब मैं जो भी रिसोर्स एलोकेट करूँगा, जो भी चीज़ एलोकेट करूँगा, मैं उस डायरेक्शन में करूँगा। अब मैंने शुरू में आपको नॉलेज मैनेजमेंट की भी बात कही थी कि जैसे नॉलेज मैनेजमेंट में ऑर्गेनाइजेशन में दोस्तों एक बहुत बड़ा मसला सीईओस को मैनेजमेंट को होता है कि जब लोग रिज़ाइन करके जा रहे होते हैं तो उन्हें ये पता नहीं लगता कि किस बंदे को होल्ड करना है, किस बंदे को जाने देना है, क्योंकि उनको पता ये नहीं होता कि क्या इस बंदे की कॉम्पिटेंसी इतनी क्रिटिकल है कि अगर हमने इसको बाहर भेज दिया तो वी डोंट हैव एनी रिप्लेसमेंट फॉर दैट पर्पज। तो बाज़ुका जिस पर ये क्लियर नहीं होता तो जिन लोगों को रोकना चाहिए था वो चले जाते हैं, जिनको नहीं रोकना चाहिए था वो रह जाते हैं, तो उसमें ऑर्गेनाइजेशन में एक बड़ी डायलेमा सिचुएशन हो जाती है, स्किल की शॉर्टेजेस हो जाती है। तो फिर उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर ऑर्गेनाइजेशन के पास ये वाला एनालिसिस होगा, और अगर फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि मुझे मैकेनिकल मेंटेनेंस के बहुत इश्यूज हैं और एक साहब आते हैं मेरे पास और मेरे पास मैं सीईओ हूं, और ये मैं आपको इन पर्सन बता रहा हूँ, मैंने जिस पर सीईओस के साथ बैठा हूँ, उनको मैंने ऑब्जर्व किया है, उनके इश्यूज को मैंने उनको डिस्कस करते हुए सुना है, कुछ खुद डील किया है उसके अंदर, वो सबसे ज़्यादा हाईलाइट मुझे ये चीज़ करते रहे कि कामरान जिस वक्त भी हमें ये रेजिग्नेशन आते हैं, लोग जाना चाहते हैं, वी डिडंट नो कि हमें किसको रोकना किसको जाना। तो मैं ये कहता हूँ कि अगर फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल को लेकर मैं बात कर रहा हूँ, अगर एक बंदा है वो उस हमारी मेरी कंपनी में इशू चल रहा है मैकेनिकल मेंटेनेंस का, और मुझे पता लगता है मेरे एनालिसिस से मेरे पास मास्टरी के लेवल के लोग भी नहीं है, तो एक साहब आ जाते हैं और वो पता लगता है जनाब वो तो मैकेनिकल इंजीनियर हैं, और उनकी और मैं उनकी रिपोर्ट निकाल के देखता हूं तो पता लगता है कि यार ही इज़ द हाईली स्किल्ड पर्सन, ही इज़ हैविंग अ मास्टरी, तो अब लॉजिकली क्या मुझे इस बंदे को जाने देना चाहिए? नाउ दैट्स द थिंग विद द ऑर्गेनाइजेशन गेट द बेनिफिशरी ऑफ हैविंग अ कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क जिसके ऊपर वो इसको कर सकते हैं। तो जैसे मैंने ये कहा कि आप डाटा एनालिटिक्स अप्लाई करते हैं, डिफरेंट तरह के डाटा से आप आइडेंटिफाई करते हैं, आप लोगों की प्रोफाइलिंग करते हैं, आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन की प्रोफाइलिंग करते हैं, आप रिपोर्ट्स को जनरेट करते हैं, रिपोर्ट्स की जनरेट करने के बाद आप उनकी सक्सेशन प्लानिंग करते हैं, उनके कैरियर ग्रोथ प्लान बनाते हैं, आप उनके लिए टेक्निकल लैडर्स बनाते हैं, आप उनको रिक्रूटमेंट का मसला आ गया, रिक्रूटमेंट का मसला, फॉर एग्जाम्पल आपको एक परचेज मैनेजर को हायर करना, मैं बहुत सारी कंपनीज में ऑडिट करता रहा तो वहाँ पे पता लगा कि उनके पास तो कोई कॉम्पिटेंसी मॉडल होता ही नहीं है, एक बड़ी जेनेरिक किस्म की उनके पास स्टेटमेंट होती है, तो जिस वक्त वो लोगों को इंटरव्यू कर रहे होते हैं तो बड़ा मसला क्या होता है कि जो इंटरव्यू पैनल में जो लोग होते हैं वो अपनी पर्सनल प्रेफरेंस पे चले जाते हैं, यानी आप मुझे कहेंगे अच्छा जी ये तीन लोगों में से आप किसी को फाइनल कर दें, आप अपनी राय दे दीजिए, अच्छा अब मैं बायसनेस के साथ सिलेक्ट करूँगा, यानी मुझे अगर किसी का बोलने का अंदाज ज़्यादा पसंद होगा या मुझे उसकी प्रेजेंटेशन ज़्यादा पसंद होगी तो मैं हो सकता है उसको ज़्यादा मार्क्स दे दूं और मैं टेक्निकल वाली साइड पे इतना ध्यान ना दूं, लेकिन अगर मेरी जगह कोई और साहब होंगे वो हो सकता है वो टेक्निकल वाली साइड पे देखें। तो जिस वक्त कॉम्पिटेंसी क्लैरिटी नहीं होती, कॉम्पिटेंसी का मॉडल नहीं होता, तो उस वक्त क्या होता है एक बिल्कुल डिफरेंट किस्म की हायरिंग होती है, यानी मिसमैच किस्म के जो हम एम्प्लॉयज़ हैं उनको हायर कर लेते हैं। वो गुड टू ग्रेट में वो जिम कॉलिंस ने बड़ी खूबसूरत बात कही है, मैं रिकमेंड करूंगा आप इस बुक को ज़रूर उसकी प्रेसी पढ़ लीजिए, उसकी समरी पढ़ लीजिए, बेहतरीन बुक है फ्रॉम गुड टू ग्रेट बाय जिम कॉलिंस। उसमें बड़ी खूबसूरत बात कहता है, वो ये कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन इज लाइक अ बस, सो फर्स्ट यू हैव टू इंश्योर दैट यू ब्रिंग द राइट पीपल इनसाइड द बस एंड यू टेक द रॉन्ग पीपल आउटसाइड द बस एंड देन यू इंश्योर दैट द पीपल हु आर इनसाइड द बस दे ऑक्यूपाई द राइट सीट्स and then the journey of excellence started happening within your company because now there is no chaos, the people are being competent to do their job and the organization is smoothly heading towards its journey. So competency ke point of view se aur perspective mein logon ki placement ka hona unki right positions ke upar, that is the highest criticality aspect onto that. To ye cheeze maine aapko dosto jo maine highlight ki hain aur ye jaise maine kaha ke jo unke levels hote hain ye generally कॉम्पिटेंसी में बहुत सारी, मैं आई डोंट वॉन्ट टू कन्फ्यूज यू विद अ डिफरेंट जार्गन और जो इनके कॉन्सेप्ट्स हैं, लेकिन जस्ट एन आइडेंटिफाई कर दूं कि कॉम्पिटेंसी लाइब्रेरीज बनाई जाती हैं, कॉम्पिटेंसी लाइब्रेरीज जॉब फैमिली को सामने रखते हुए बनाई जाती हैं, उस जॉब फैमिली के जो जॉब टाइटल होते हैं उससे रिलेटेड जॉब कॉम्पिटेंसी मॉडल्स बनते हैं, उन मॉडल्स के ऊपर जॉब लेवल रिक्वायर इस्टेब्लिश किए जाते हैं, फिर उनकी असेसमेंट की जाती है, फिर उन असेसमेंट को सामने रखते हुए जो गैप्स आते हैं
उनकी उनके रिलेटेड उनकी उनकी जो ट्रेनिंग इंटरवेंशन रिक्वायर्ड होती है, हर जगह पे ट्रेनिंग रिक्वायर्ड नहीं होती, अगर मास्टरी और स्किल लेवल के गैप होते हैं वहाँ पे डिफरेंट टाइप की इंटरवेंशन रिक्वायर्ड होती है। तो ये समेशन है जो कॉम्पिटेंसी मॉडल्स हैं, जो कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क है। अगर ये फ्रेमवर्क ना हो, अगर ये फ्रेमवर्क ना हो किसी अदारे का, आप तस्वर कर लें, आप एयरलाइन इंडस्ट्री का सोच लें, आप रेलवे का सोच लें, आप पावर प्लांट का सोच लें, आप हॉस्पिटल का सोच लें, आप किसी जगह का सोच लें, अगर ये कॉम्पिटेंसीज नहीं है तो क्या होगा? आपके पास कोई चेक एंड बैलेंस नहीं रहेगा। जब आपके पास चेक एंड बैलेंस नहीं रहेगा तो आप बहुत बड़ा रिस्क इंट्रोड्यूस कर देंगे। फिर क्या होता है, वो जो कहानियाँ आती हैं कि जनाब हॉस्पिटल में फलानी नर्स ने किसी को गलत टीका ठोक दिया, किसी ने कुछ देना था उसकी डोजेज इतनी बढ़ा दी और बेचारे वो मरीज तड़प के मर जाते हैं। क्या वजह है कि जब तक कॉम्पिटेंसी का कल्चर हमारे पास ना हो, कॉम्पिटेंसी हमारे लिए लाइक वो क्या कहते हैं सेक्रेट चीज़ ना हो, कॉम्पिटेंसी के फ्रेमवर्क्स ना एग्जिस्ट करते हो, कॉम्पिटेंसी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना किया जाता हो, कॉम्पिटेंसी के स्टैंडर्ड को सामने रखते हुए मेरिट की पॉलिसी सामने लाई जाए, जो लोग इस मेयार पर पूरा उतरते हैं उसी को लेकर चला जाए। मैं इसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता, इस वक्त हमारे मुल्क में आप देख लें, दुनिया के और मुल्कों में देख लें दोस्तों, सबसे बड़ा मसला कॉम्पिटेंसी का है। मुस्तनद जब लोग नहीं होते दे मेक ब्लंडर्स अराउंड, और दैट इज द क्वेश्चन। चलें हम कहीं और नहीं बदल सकते तो हम एटलीस्ट वी कैन फोकस इन आर कंपनी इन आर लेवल, वहां पे भी नहीं बदल सकते तो जो मैंने आपसे बात की थी, बीइंग एज अ प्रोफेशनल आप अपना कॉम्पिटेंसी प्रोफाइल बनाएं, आप आइडेंटिफाई करें कि आपको किस डायरेक्शन में अपने आप को ग्रो करना है, उस ग्रो करने के लिए आपको कौन सी कॉम्पिटेंसीज रिक्वायर्ड है, उस कॉम्पिटेंसी के किस लेवल के ऊपर आपने पहुंचना है, उस लेवल पर पहुंचने के लिए आपको कौन सा रूट इख्तियार करना पड़ेगा। ये तमाम चीज़ें जो हैं, जब आप कॉम्पिटेंसी को डाइजेस्ट करते हो, कॉम्पिटेंसी को साथ लेकर चलते हो, देन यू स्टार्टेड बिकमिंग ऑन अ डिफरेंट लेवल। और यही चीज़ें हैं जिससे आप डिफरेंट किस्म की आप ट्रेनिंग आइडेंटिफाई कर लेते हो, उन गैप्स को सामने रखते हुए आप उसको आइडेंटिफाई करते हो। इसमें जो बेसिकली जब हम अब हमारी स्टेज है, क्योंकि मैं चाहता हूँ वी स्टिल हैव 10 मिनट्स और दिस इज अप टिल नाउ व्हाटसोएवर आई हैव डिस्कस, मैं आपके सामने एक दफ़ा फिर वो जो मेंटी को ओपन करता हूँ और मैं आपसे ये कहूँगा कि आप जो है इसके अंदर अब हम लास्ट स्लाइड पर जा रहे हैं, आप अपने क्वेश्चंस उसके अंदर पुट कर सकते हो और वो क्वेश्चंस जो हैं मैं इसमें मेरे सामने आ जाएंगे। जी ये मैंने मेंटी को ऑन कर दिया, इस दफ़ा आप वहीं जाइए www.menti.com एंड यूज़ द कोड 6762024, आप उसके बाद अपने क्वेश्चन इस पर डाल सकते हैं और ये क्वेश्चन जो मुझे अपीयर होंगे आई कैन आंसर दैट। सो यू कैन गो ऑन टू द www.menti.com, कोई क्वेश्चन आपके जहन में हो either you can ask this question, या दूसरी जो चीज़ है अगर if this is convenient, this is mean visible for us, I can answer that, or this is all from my side and I will hand it over to Naeem. Naeem, you can take care of any of the questions, I'm been available. Thank you very much all of you. Thank you, Kamran sir. I am waiting for the questions. It was an excellent, superb information you have shared. Just to summarize, as I am getting the questions, just to summarize the contents you shared with us, you shared with us the Miller's pyramid about the competency, which comprises four levels. The first two levels are about the cognition and the next two levels are about the behavior of the individuals. Then you shared your experience that the compensation to the individuals or salary to the individuals is directly proportional to their competence levels. It is the era of employability, and the quality of life is directly proportional to the quality of life is directly proportional to the quality of communication skills. So individuals should keep on learning throughout their life. So try to become a lifelong learner. Then you shared with us to identify the training needs of the organizational employees, how to collect the data, how to make it an evidence-based decision making for talent management. After collection of data, you can develop the spider or the radar chart, and then you can link it with your training needs.
So these are the main points that you shared with us. We are very thankful for your valuable information. Now I ask students if they write some questions in the text box, we can ask, request Dr. Kamran Siddiqui. Doctor, I know you are now a doctor, as you have registered yourself with a Swiss University. So it's very short time. Okay, Doctor. Gigi, I'm. There is a question with me. It is from Mr. Razalba. He wants to know how the individuals can manage time during their job. If you can share some good points for it. Thank you very much, Raza. ये जो आपने हाईलाइट किया टाइम मैनेजमेंट के हवाले से, दरअसल ये एक कॉमन इशू है वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए, और इट्स इसका मैनेज होना, क्या कहते हैं कि हम टाइम को नहीं मैनेज कर रहे होते, हम असल में अपने आप को मैनेज कर रहे होते हैं. टाइम का तो एक पैटर्न है, उसने फ्लो होना है. आप सारा दिन घर में रहें, वो टाइम फिर शाम के 12 बज जाएंगे, सुबह से स्टार्ट होगा. आप उसमें कुछ करते हैं या नहीं करते, तो बेसिकली एक तो बुनियादी अंडरस्टैंडिंग ये समझ लें, हम टाइम को नहीं मैनेज कर रहे हैं, हम अपने आप को मैनेज कर रहे हैं उस टाइम फ्रेम के अंदर. अब आ गए बात की हम उस अपने आप को कैसे मैनेज करें. देखें, अल्लाह ताला ने, ये कुदरत ने, अल्लाह ताला ने हर चीज़ का इंतज़ाम, चाहे आप किसी भी टाइटल में हैं, सब में मुसावी तौर पे 24 आवर्स दी. अब 24 आवर्स आप, ये आपके पास कोटा मौजूद है. ये 24 आवर्स ने 28 नहीं होना, ना 32 होना, ना 48 होना, वो 24 आवर्स है. अब 24 आवर्स में अब आप उसका कोई अपोर्शन कर लेते हैं. अब आप कह देते हैं कि अच्छा जनाब, मैंने 8 आवर्स तो ये मेरे 7 से 8 घंटे जो हैं ये मेरे सोने के हैं, तो वी लेफ्ट विद 16 आवर्स. अब 16 आवर्स में आपकी बाकी ऑफिस के आवर्स हैं और फिर आपके फैमिली की मसरूफियात हैं. तो सबसे पहले आप डिफाइन करते हैं कि मुझे अपने आप को किस टाइम स्लॉट के अंदर मैनेज करना. तो अगर मैं ऑफिस के कॉन्टेक्स्ट में बात करता हूँ, तो फिर आप ये सोच लें कि अच्छा भाई, मेरा ट्रेवल टाइम डाल के ऑन एन एवरेज 10 घंटे तो मेरे लिए बन गए जो ऑफिस के साथ है, और 6 घंटे का टाइम है मेरे पास जो मैं फैमिली और बाकी मामला के साथ है. नाउ जब मुझे ये बात की क्लैरिटी हो गई कि ये मेरे सर्कल है जिसके अंदर मुझे अपने आप को मैनेज करना है, देन यू डिसाइड कि आप लिस्ट ऑफ टास्क बनाते हो. आप बनाते हो कि यार मेरे प्रोफेशनल कौन कौन से मेरे टास्क हैं, सारे आप लिस्ट कर लेते हो. आप देखते हो यार ये 20-30-40 टास्क ये बन गए, और आप अपनी पर्सनल लाइफ के टास्क बनाते हो तो आपको पता लगता है ये. अब सवाल ये है, अगर हम इन सारे टास्क को उस जोन में करना चाहें तो पॉसिबल नहीं होगा, हम नहीं कर सकते. हमेशा ऐसा होता है कि वो जो टाइम का जो राशन होगा, हमें वो इतनी इफेक्टिवनेस नहीं देगा. टास्क की लिस्ट हमेशा ज़्यादा होगी. क्यों ज़्यादा होगी? क्योंकि उस टास्क के अंदर अहम काम भी शामिल हैं, बहुत क्रिटिकल टास्क भी शामिल हैं, और नॉन अहम काम भी शामिल. तो बेहतरीन मैनेज करने का सादा अंदाज में तरीका ये है कि आप उसकी या तो कैटेगराइजेशन कर लें. अगर जैसे ब्रायन ट्रेसी है, उसने रिकमेंड किया, मशहूर लीडरशिप ट्रेनर है, गुरु है, उसने कहा जी ABCD फार्मूला बना लें. ABCD से क्या मुराद है? ए कैटेगरी के टास्क, अगर आपने 20 टास्क लिखे हैं जो आपको प्रोफेशन में है, तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट वो टास्क जो आपको मैक्सिमम रिटर्न देते हैं इन टर्म्स ऑफ योर डेवलपमेंट, इन टर्म्स ऑफ योर कॉन्ट्रीब्यूशन, वो कौन से, तो आप उनको ए कैटेगरी. उसके बाद के जो सेकंड लेवल पर टास्क होते हैं, जो आपको मैक्सिमम रिटर्न तो नहीं देते लेकिन आपके लिए असेंशियल हैं, यू कैन नॉट अवॉइड देम, यू मस्ट एंगेज विद दैट, आप उसको बी कैटेगरी बी उसको आप कर दें. सी पे वो आते हैं जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है, और ये वो चीज़ें हैं जो आप किसी ना किसी को डेलीगेट कर सकते हैं. यानी ज़रूरी नहीं कि आपकी उसमें मौजूद हो, आपका कोई टीम मेंबर कर लेगा, आपके पास इख्तियार है, वो किसी और को दे दें, उसमें आपकी कोई रिक्वायर्ड कॉम्पिटेंसी की रिक्वायर्ड नहीं है, समवन एल्स कैन डू. आप उसको डेलीगेट कर देते हैं, उसको सी लेवल का टास्क है. और जो डी लेवल है, डी लेवल वो है जिनकी कतन आपको ज़रूरत नहीं है, उसको आप डिलीट कर दें अपनी लिस्ट में से. तो मैंने ये कहा कि ए लेवल जो आपके लिए हाईली रिक्वायर्ड हैं, जो मैक्सिमम वैल्यू देते हैं, बी जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हैं, आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते, अर्जेंट हैं, थर्ड आपके लिए वो हैं जिनको आप डेलीगेट कर सकते हैं, फोर्थ हैं जिनको डिलीट कर सकते हैं. जब आप इस कैटेगरी के साथ चलते हैं तो यू कैन मैनेज योर सेल्फ विद इन दैट टाइम. और यही मामला आप फैमिली के हवाले से रख सकते हैं. दिस इज कॉल्ड, अगर आप ये नहीं करते
तो प्रॉब्लम क्या होती है कि जहां पे आपको ज्यादा टाइम देना चाहिए था आप उसको दे नहीं पाते, और जो सबसे नॉन क्रिटिकल टास्क होता है आप उसको ज्यादा टाइम दे रहे होते हैं और उसमें आपका रिटर्न नहीं मिलता, आपकी वैल्यू नहीं बनती। आई होप आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चन। ओके थैंक यू डॉक्टर साहब। कमल साहब देयर इज अदर क्वेश्चन फ्रॉम इब्राहिम आरिफ साहब। हाउ पोटेंशियल बेस्ड प्रोफाइलिंग इंपैक्ट्स कॉम्पिटेंसी मैनेजमेंट? Potential based profiling impacts competency management. Impact competency management. Okay. नहीं, मुझे जहां तक मैं समझ सका हूं वो ये कह रहे हैं कि potential based profiling. Yes. अब I don't know उनका क्या मुराद है, potential based profiling से क्या मुराद है। अगर मैं इसको organization के context में समझूं तो होता क्या है कि आप किसी भी जॉब पोजीशन को सामने रखते हुए, इंडिविजुअल को नहीं, आप जॉब पोजीशन को सामने रखते हुए उसकी कॉम्पिटेंसी प्रोफाइलिंग करते हैं। कि मिसाल के तौर पे आपको एक मैकेनिकल इंजीनियर चाहिए, एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चाहिए, तो आपके जहन में कोई अहमद शहजाद राशिद नहीं होगा, बल्कि आप उस जॉब को सामने रखते हुए देखेंगे कि उसकी क्या पोटेंशियल है, उसकी क्या कैपेसिटी है, उसके अंदर क्या स्किल रिक्वायर्ड है। तो ये होती है जिसको अंदर हम जॉब रोल के अंदर हम प्रोफाइलिंग करते हैं। इसी को अगर आप वो पोटेंशियल बेस कह लें तो वो जॉब रोल से रिलेटेड होती है। इस जॉब रोल को सामने रखते हुए फिर आप इंडिविजुअल्स को उसके साथ मैच करते हैं। दैट इज अ क्राइटेरिया जो एप्लीकेबल होता है। तो आई होप आई आंसर द क्वेश्चन। पोटेंशियल बेस्ड प्रोफाइलिंग जो है वो जॉब रोल को सामने रख के होती है, वो इंडिविजुअल्स को रखते हुए नहीं होती। जी Ibrahim sir, hopefully you have got the answer that if some individual have any potential, what existing his knowledge level, skill level he possesses, and how much you want to groom him, you can match it with the current skill levels, competence levels of the job. So, Kamran sir, do you have any question with you from the students? नहीं, राइट नाउ वो नहीं है। नहीं, एक चीज है जो मैं गिफ्ट करना चाहता हूँ आपके तवस्सुत से, ये मेरी बुक है 24 गोल्ड कॉइन, और एज ए स्पेशल गिफ्ट जो भी हमारी ऑडियंस है, और जो भी ये मैं पीडीएफ वर्जन में आपको पहुंचा दूंगा, और ये काइंडली एज ए स्पेशल गिफ्ट फॉर द रीड एंड फॉर फ्री शेयरिंग, ये जहाँ पे भी आप शेयर करना चाहें, देना चाहें, दैट इज अ स्पेशल गिफ्ट फ्रॉम माई साइड। तो ये मैंने कहा कि जो लोग हैं इसमें बहुत सारे, उन्हें चूंकि ये मेरी समेशन है, जो जब मैंने 2014 में ये बुक लिखी थी तो इसमें मेरे अ लॉट ऑफ माई एक्सपीरियंसेस हैव बीन देयर, इंशाल्लाह वो एक रेडी रेफरेंस होगी, इसकी उर्दू में भी ट्रांसलेशन हुई और भी लैंग्वेजेस में हो रही है, तो बड़ी अच्छा इंशाल्लाह जैसा स्पेशल गिफ्ट फ्रॉम माई साइड। सेकेंड यही है कि मैं तमाम दोस्तों से ये कहूँगा, चूँकि स्टूडेंट्स हैं तो ये अपने आप को आजकल के दौर में सोशल मीडिया में जो अपने लिंक्डइन के प्रोफाइलिंग ज़रूर करें, लिंक्डइन के ऊपर अपना प्रोफाइल बनाएं। अगर उनका कोई कनेक्शन नहीं है वो मुझे कनेक्शन भेज सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास काफ़ी कनेक्शन हैं, तो एटलीस्ट उनके प्रोफाइल में अगर मेरा नाम ऐड हो जाता है मैं उनको एक्सेप्ट कर लूँगा, सो दे कैन एक्चुअली देन गेट एन एक्सेस टू मैनी ऑफ माई कनेक्शंस जो कि ऑलरेडी उसके ऊपर मौजूद हैं। थर्ड ये है कि मैं कोशिश कर रहा हूँ जस्ट विद द सेंस ऑफ लीविंग अ लेगेसी, मैं अपने कुछ वीडियोज़ जो हैं अपने यूट्यूब चैनल पर जो कि मोटिवेशनल कामरान अहमद सिद्दीकी मोटिवेशनल स्पीकर एंड कोच, उसके ऊपर मौजूद हैं, ये वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। 24 गोल्ड कॉइन की तमाम एक इंटरनेशनल ऑडियो वर्जन बना था, वो हर गोल्ड कॉइन का एक वर्जन उसके ऊपर मौजूद है, तो अगर दोस्त हैं उसके इंग्लिश वर्जन को सुनना चाहते हैं, एक बड़ा मशहूर कनेडियन एक्टर है, उसने इस बुक को रीड किया, उसका सारा टेक्स्ट उसमें मौजूद है, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसे सुन भी सकते हैं, डाउनलोड भी करना चाहें उसमें कर सकते हैं। तो ये दैट वॉज द वो क्या कहना चाहिए, मेरी तरफ से एक तोहफा था। थैंक यू, थैंक यू। अभी तक मेरे पास गोल्डन गिफ्ट। कमर साहब, देयर इज वन क्वेश्चन फ्रॉम मोहम्मद नवाज, ही वांट्स टू ऐड सम की टिप्स अबाउट द कम्युनिकेशन स्किल्स, एज यू हाईलाइटेड दैट द क्वालिटी ऑफ द लाइफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द कम्युनिकेशन स्किल्स, सो एनी फ्यू वर्ड्स फ्रॉम यू। जी अहमद, देखें कम्युनिकेशन मैंने क्यों कहा क्वालिटी ऑफ लाइफ के साथ डिपेंड कर रहा होता है, सबसे पहले आप देखें प्रोफेशनली, आप देख लें अगर आप जितने अच्छे प्रोफेशनल हैं, आप बड़े हाईली मास्टरी रखते हैं अपने काम के अंदर, लेकिन अगर आपके अंदर प्रेजेंटेशन नहीं है, यानी अगर आप अपना माफी ज़मीर नहीं बता सकते, अगर आप उन चैलेंजेस को एक्सप्रेस नहीं कर सकते,
अगर आप किसी तक पास ऑन नहीं कर सकते तो वो जो आपका नॉलेज और स्किल होगा उसकी कोई मार्केटिंग, यू डोंट हैव एनी, वो ऐसे ही समझ लें कि जिस, जब मैं कहता हूँ कि कोई कंपनी दुनिया में ऐसी है जो सिर्फ प्रोडक्शन कर रही हो लेकिन उसका कोई मार्केटिंग डिपार्टमेंट ना हो, कोई ऐसी कंपनी सर्वाइव कर सकती है दुनिया में? आप कहेंगे जी बिल्कुल नहीं कर सकती। आप देखें, आप जो प्रोडक्ट भी रखते हैं, जो आप कैपेबिलिटी रखते हैं, आपके कम्युनिकेशन इज लाइक अ ब्रांडिंग ऑफ योरसेल्फ, इज लाइक अ मार्केटिंग ऑफ योरसेल्फ, जो इम्पैक्टफुल होती है, वो आपका एक एक आपका सिग्नेचर होता है, ये आपका एक इम्पैक्ट होता है। तो एक तो इससे आपको इम्पैक्ट मिलना शुरू हो जाता है। अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में हैं और आप एक अच्छी प्रेजेंटेशन दे सकते हैं, अपने कस्टमर के सामने अच्छी प्रेजेंटेशन दे सकते हैं, अपनी लीडरशिप टीम के सामने अच्छी प्रेजेंटेशन दे सकते हैं, तो आपके चांसेस टू ग्रो टू द नेक्स्ट लेवल वो बहुत हाई हो जाते हैं, एज कम्पेयर टू कि आप जैसे टेक्निकल लोग हैं लेकिन अच्छी प्रेजेंटेशन नहीं रखते। ये हो गया नंबर टू। आप अपनी पर्सनल लाइफ में देख लें, अगर आजकल के दौर में आपके पास एक अच्छी सोशल एबिलिटी नहीं है, और सोशल एबिलिटी हमेशा कम्युनिकेशन स्किल के साथ होती है, आप अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ, द वे यू कम्युनिकेट, ये आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंक्रीज करता है। एक और बड़ी इंटरेस्टिंग कम्युनिकेशन है, ये तो मैंने आपको एक्सटर्नल कम्युनिकेशन बताई, एक जो सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग कम्युनिकेशन है आपकी इंटरनल कम्युनिकेशन है, यानी जो आप खुद अपने आप से कह रहे होते हो, जो आप अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे होते हो, जो आपके जहन में बात चल रही होती है, जो चीज आप अपने आप को कन्विंस कर रहे होते हो, दैट डिफाइन योर लेवल। तो फॉर एग्जांपल, मैं, मेरी जो बाहर की रियलिटी है वो मेरी इनसाइड की रियलिटी की रिफ्लेक्शन है। तो अगर मैं अपने आप को सेल्फ रिस्पेक्ट देता हूँ, अगर मैं अपने आप से अपने इस एग्जिस्टेंस को मैं ग्रेटिट्यूड के साथ देखता हूँ, मैं अपनी इस अपॉर्चुनिटी को दुनिया में होने में मैं उसके बारे में शुक्रगुजारी का रवैया रखता हूँ, और तो मैं इंजॉय करूँगा अपने टाइम को, फिर मेरी कोशिश होगी यार जो अच्छाई, जो अच्छी चीज़ मुझे मिली, जो समझ आई, मुझे पास ऑन करनी है। तो कम्युनिकेशन क्या होती है, देखें एक रिसर्च हुई, वो रिसर्च उन्होंने की, ये जो क्रिमिनल्स हैं, क्रिमिनल्स अगर ये जितने जेलों वेलों में होते हैं बड़े क्रिमिनल, आइडेंटिफाई किया गया कि ये क्रिमिनल जो सबसे ज्यादा जिससे नफरत करते हैं ना, सबसे ज्यादा वो खुद इनका अपना वजूद होता है, ये अपने आप से सबसे ज्यादा नफरत करते हैं, और वो हेटेड उनके अंदर इतनी भर जाती है कि उस हेटेड को फिर लेकर ये बाहर की दुनिया में जाते हैं, दैट्स व्हाई दे क्रिएट कैओस। और वो लोग जो दुनिया में अच्छा काम कर रहे हैं, कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, इंसानियत की मदद कर रहे हैं, लोगों के काम आ रहे हैं, ये वो लोग होते हैं जो सबसे ज्यादा अपनी इस एग्जिस्टेंस की ग्रेटिट्यूड रखते हैं, अपने आप को पसंद करते हैं, अपने आप को एक्सेप्ट करते हैं, अपनी खामियों समेत एक्सेप्ट करते हैं, और जब वो अपने आप को एक्सेप्ट कर लेते हैं अपनी खामियों समेत, तो दूसरों के लिए भी उनका मार्जिन बढ़ जाता है। तो कम्युनिकेशन इज नॉट द वे यू ओनली प्रेजेंट, कम्युनिकेशन इज व्हाट यू टॉक इनसाइड ऑफ योरसेल्फ, हाउ यू होन दैट स्किल ओरली एंड रिटन एंड कम्युनिकेशन, दैट इज इम्पैक्ट। ये आई होप आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चन। सो एनफोर्सिंग योर पॉइंट कामरान साहब, फ्रैंकलिन कोवे से दैट your growth, your improvement start from inside out. So if you focused on your improvement, then you can improve your surrounding. So in the same way, another question is the last, because we are running short of the time. Doctor, the last point, the last sentence, the last message you want to give the audience? बहुत शुक्रिया। नहीं, मेरे जहन में अभी आपने कहा है तो आई जस्ट थॉट अबाउट इट, और मैं हमेशा ये कहना चाहूँगा कि एक चीज़ है जिसने मुझे बड़ा बड़ा मार्जिन दिया है, और बड़ा मेरे अंदर क्या कहना चाहिए कि एक सेल्फ मोटिवेशन क्रिएट कर दी, वो ये है कि मैंने दुनिया में लोगों को देखा और मैंने आइडेंटिफाई किया कि वो क्या चीज़ें हैं जिससे लोग कामयाब होते हैं, कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिससे वो दुनिया में एक इम्पैक्ट दे के जाते हैं, कौन सी चीज़ ऐसी है जो उनको रियल सेंस लोगों के अंदर एक उनको रिस्पेक्ट दिला देती है। तो मुझे ये आइडेंटिफाई हुआ कि दुनिया में दो तरह के माइंडसेट होते हैं जिससे इंसान ज़िंदगी गुजार सकता है। एक माइंडसेट वो है जो कि बहुत ज़्यादा ऑर्डिनरी लोगों में बड़ा प्रिवेलिंग है, वो है टेकिंग माइंडसेट का। टेकिंग माइंडसेट सेल्फ सेंटर्ड होता है, यानी अगर मैं आपसे दोस्ती कर रहा हूँ तो मैं हमेशा इस अंदाज में सोचूंगा कि यार मुझे आपसे फ़ायदा क्या मिलने वाला है, तो मैं आप जब तक आपसे फ़ायदा मिल रहा है तो मैं आपसे दोस्ती रखूंगा, जब फ़ायदा ख़त्म हो गया तो मैंने दोस्ती ख़त्म कर दी। मैं एक ऑर्डनरी, ये ऑर्डनरी माइंडसेट कहलाता है, ऑर्डनरी माइंडसेट के साथ मैं नौकरी करूंगा तो मैं पहले जाते साथ देखूंगा मुझे तनख्वाह कितनी मिल रही है, तो उन्होंने कहा जी आपको तनख्वाह 20,000 मिलेगी या
15,000 मिलेगी तो मैं फौरन ज़हन बना लूंगा यार 15,000 की तनख्वाह के साथ तो बस मैं इतना ही काम करूंगा, मैं कोशिश करूंगा यार बस इसके मैचिंग ही करूं, इससे ज्यादा ना दूं, मुझे कौन सी ज्यादा तनख्वाह मिल रही, तो मैं हमेशा ऑर्डिनरी एम्प्लॉई रहूंगा। रिलेशंस में आऊंगा तो मैं देखूंगा मुझे क्या मिल रहा है, मुझे क्या मिल रहा है। ये जो ऑर्डिनरी माइंडसेट होता है, ये ऑर्डिनरी लोग बदकिस्मती से बहुत ज्यादा हैं दुनिया में, और ये इनके ना दुनिया में आने का पता लगता है ना जाने का पता लगता है। लेकिन एक और माइंडसेट है जो गिविंग माइंडसेट है, यानी मुझे क्या मिल रहा है इस चीज को भूल के अगर मैं इस बात पर फोकस करूं कि जो कुछ मेरे पास है मैं उससे लोगों तक कैसे पास ऑन करूं, मैं लोगों के लिए कैसे नफा रसा बन जाऊं, कैसे उनको बेनिफिट दूं अपनी एजुकेशन से, अपने इल्म से, अपनी तालीम से, अपने तजर्बे से, अपने इखलाक से, अपनी बात से, अपनी मोहब्बत से, मैं कैसे पास ऑन करूं। जब मैं गिविंग माइंडसेट में होता हूं तो मैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो जाता हूं। आप दुनिया में जितने लोगों को देखेंगे, अगर एक एम्प्लॉय की मैं मिसाल दे दूं, मैं अगर एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनना चाहता हूं तो मैं इस बात से कतई नजर के मुझे 10,000-20,000 क्या दे रहे हैं, मैं कोशिश करूं कि यार मैं 50,000 का काम करूं, 20,000 तनख्वाह मिलती है, 1,00,000 के बराबर काम करूं, तो जब मैं अपनी वैल्यू को इंक्रीज कर दूंगा तो दुनिया के अंदर का जो कानून है कि हमेशा जब आप अपनी वैल्यू को, अपने डिलीवरेबल को बढ़ाते हो तो आपका मैचिंग ग्राफ भी बनना शुरू हो जाता है। तो ये मैं एक तो एडवाइस ये करूंगा। दूसरी एक मैं बात ये दोस्तों ये कहना चाहूंगा, ऑल ऑफ अस वी हैव अ सिंगल अपॉर्चुनिटी इन दिस वर्ल्ड। हम कुछ डेकेड्स पहले इस दुनिया में नहीं थे, एंड फॉर श्योर आफ्टर सर्टेन डेकेड्स वी आर नॉट गोइंग टू बी हियर एनीमोर। The question is, this is a single window of opportunity which has been available for you right now, which is available for me. Now the question is, we have a choice to make. Because हमारे creator ने हमें एक dignity दी है, power to choose. उसने हमें कहा कि ये तुम्हारी जिंदगी का ये विंडो है, ये सही रास्ता है, ये गलत रास्ता है, तुम चूज कर लो, which way you want to go. उसने हमें बहुत बड़ी dignity दी, choose कर लो। लेकिन एक खतरा बहुत बड़ा है, हम जो चूज कर लेते हैं उसके कॉन्सिक्वेंस को हम चूज नहीं कर सकते। अगर मैंने एक अच्छा रास्ता चुन लिया तो उसके कॉन्सिक्वेंस पॉजिटिव होंगे, लेकिन बदकिस्मती से अगर मैंने कोई बुरा रास्ता चुन लिया, बुरे लोगों की सोहबत में चला गया, बुरे अंदाज इख्तियार कर लिए, लोगों को धोखा देने का जहन बना लिया, किसी के साथ जुल्म करने का जहन बना लिया, तो फिर मेरा जो कॉन्सिक्वेंस है मैं उनको कंट्रोल नहीं कर सकूँगा। तो अगर आप कोई टेक अवे लेना चाहते हैं तो एक तो अपनी ज़िंदगी में गिविंग माइंड सेट लें। मांगने वाली ज़ात इंसान के लिए अल्लाह की ज़ात होती है, इंसानों से ना तवक्को रखें, आप उनको दें अल्लाह ताला आपकी इज्जत बढ़ा देगा लोगों के लिए। और नंबर टू, हमेशा अपने जहन में रखें कि इस विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी में आई हैव टू बिकम द बेस्ट वर्जन ऑफ माई सेल्फ एंड आई हैव टू डिलीवर व्हाटएवर आई हैव एंड टू लीव अ बिट ऑफ लेगेसी एट माई बैक। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। थैंक यू सो मच। एक्सीलेंट मैसेज डॉक्टर साहब। सिमिलरली फॉर दिस हमें अल्लाह ताला से दुआ भी करते रहना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारी ज़ात को हमारे लिए और दूसरों के लिए नाफारसा बनाए। इसके साथ डॉक्टर साहब मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त से कुछ टाइम जो है वो हमें दिया, और वो चीज़ें जो कि इम्पॉसिबल होती हैं टू लर्न योर ड्यूरिंग योर लाइफ, आपने एक्सट्रैक्ट दिया हमें कुछ पार्ट उसका जो कि आपने डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ जो है वो किया। बहुत शुक्रिया आपका। उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह फिर कभी नेक्स्ट आपके साथ हम दोबारा इंटरेक्शन करें और आपके वैल्यूएबल वर्ड्स हैं वो हम एंजॉय करें। मिस फजाना जी सर, थैंक यू वेरी मच बीइंग विद अस। थैंक यू बिहाफ ऑफ पीआईक्यूसी और हमारे स्टूडेंट्स की तरफ से भी बहुत शुक्रिया। दिस इज रियली वेरी इंफॉर्मेटिव इंटरेक्टिव सेशन। आपने हमारे स्टूडेंट्स को वोकली तो नहीं एक दूसरे के साथ वो एंगेज किया, लेकिन आपने अपनी वेबसाइट से, क्वेश्चन से और अपने सारे जो ट्रिगर्स से उनके साथ सबको एंगेज कर दिया। दैट्स रियली वेरी गुड। और बहुत सारे मैसेजेस आप भी रीड करे होंगे, सब स्टूडेंट्स की तरफ से आ रहे थे। सो थैंक यू वेरी मच सर। इंशाल्लाह ताला फिर किसी एक और हम एक और सेशन के साथ जरूर आएंगे। आप लोगों ने ये प्लेटफॉर्म दिया मुझे। आई फील लाइक इट्स लाइक फॉर मी पीआईक्यूसी इज कमिंग बैक टू फैमिली। आप सब लोगों से मैं बहुत वेल कनेक्टेड हूँ। एट एनी पॉइंट इन टाइम जहाँ पे आप महसूस करें मेरी कोई भी इन्वॉल्वमेंट किसी जगह पे मेरी कैन मेक अ बिट ऑफ डिफरेंस, आई एम ऑलवेज अवेलेबल। थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू। थैंक यू ऑफिस Dr. Kamran, thank you. Thank you, sir. Thank you very much.
So thank you. On behalf of the PIQC, the all audience right now with us, inshallah Allah, with the 14th BPF, with the next date and with the same time, 6:30, inshallah, hum log phir aap log ke saath ek baar phir join karenge aur ek achhi discussion aur ek achhe speaker ke saath hum inshallah Allah phir aapke saath jo hai connect mein rahenge. So thank you very much all of you. Allah, stay care. Thank you.